Namaskar. A very, very good afternoon. As I often said on untiringly on many, many occasions, that we take pride in the middle word of our name. We are National School of Drama and we are absolutely proud about the word school. So whatever we do, whatever we try to put together, we always try to learn more than teaching. We learn from our students, we learn from the theatre activity all around, we learn from the lives of others. And that's why this Bharat Rang Mahotsav, it's a very big learning opportunity for us. And on one hand, we definitely learn from all the theatres from all over India. We enrich ourselves. We see how the people are doing theatre in different parts of the country. But at the same time, what we strongly believe, that theatre is not merely something which can be learnt in isolation. It's a way of life. How we live, how we eat our food, how we exist in this world, how we talk to others, that all affect our theatre, that all make our theatre. So every year we do around this Bharat Rang Mahotsav, in these allied events in particular, we try to maximize the opportunity of learning. Learning not only from the crafts and skills, but also from the lifestyles and the identities of other people. We work in a city, we mostly work in a city, we stay in a in the capital, we work within this 5-acre campus of ours mostly, though we often go out and try to learn from others. But we particularly take this opportunity to learn from the distant lands. And this time we are absolutely happy that we are being able to start a completely new series. For quite some time we thought that this telling stories, this making a narrative reach out to its audience, which is one of the major area of theatre, who are the parallel practitioners? And on many, many occasions we discussed that how in song, in dance, in painting, in religious practices, in spiritual activities, in everyday work, during childbirth, during marriage, in various rituals, this narrative technique has been used by all the other people without formalizing it, codifying it within the little boundary of theatre. And the more we look around these practices, I think we will enrich ourselves about the techniques of narrative, which is a continuous search of ours. I'm extremely grateful, particularly to Ms. Tripurari Sharma and our director, Professor Vaman Kendre, that they had conceptualized this new event from this year. We are looking at three traditional art forms this year and three performance practices, which are not quote-unquote theatre. पर उन सारी चीज़ों में कैसे कहानियाँ बिनी जाती हैं, कैसे उसके उधेड़ बूंद से एक कहानी के कथन के अंदर उसके छोटे छोटे वेरिएशंस पैदा होता है, उसके अंदर एक कहानी के अंदर दूसरी और दूसरे के अंदर तीसरी, और ऐसे जहाँ कहानी कहना सिर्फ कहानी में सीमित नहीं रहता, वो अपनी ज़िंदगी, दूसरे की ज़िंदगी, चारों तरफ की देखी हुई जो ज़िंदगी, उसके साथ हमारे सपना, हमारी कल्पनाएं मिलके एक कहानी को एक बड़ा मात्रा देता है. तो आई एम एक्सट्रीमली लकी दैट वी हैव टुडे द गोंड पेंटर्स. दिस इज़ अ ट्रेडिशन फॉर टाइम ए मेमोरियल व्हिच हैज़ इवॉल्व्ड कम्युनिकेटिंग नैरेटिव through their own indigenous practice. The history of India's Adivasis is an ancient one, dating back to the pre-Aryan era.
with their culture rooted in oral traditions. The Gonds, the largest Adivasi community in India, live mainly in Madhya Pradesh and Chhattisgarh, apart from Maharashtra, Andhra Pradesh, Odisha and Bihar. The Gonds are visually very creative. The subjects of their paintings are gods and goddesses, myths and folk tales, birds and animals, all done in a unique style with bright colors and simple forms, essentially with dots and lines. The paintings are done freehand, the brush directly put to the canvas or paper, with seldom a rough sketch. The figures have sharp outlines and subtly demarcated shades. While every Gond painter has an individual style, their popular subjects are trees with birds and animals. Sometimes the horns of the deer take on the shape of the branches of the tree. There is no end to the parables behind their paintings. Wild animals, birds, and snakes, all juxtaposed with people, are found in natural unity. Happiness is a great theme, taking one beyond the tribulations of everyday life. मैं बहुत खुश हूँ कि आज हमारे साथ मिस इंदिरा मुखर्जी और उनके दल के सदस्य लोग हैं. मैं इंदिरा मुखर्जी जी, मिस्टर आनंद सिंह श्याम, मिस दुर्गाबाई व्याम, मिस्टर सुभाष व्याम को मंच पर आने के लिए अनुरोध करूँगा. We are extremely happy to invite such a luminary of artists here. We are absolutely honored by their presence. We would like to express our gratitude with a little bouquet of flower. I would request our Professor Tripurari Sharma to kindly come up onto the stage and offer flowers to our respected guests. इंदिरा जी और उनके साथियाँ आपको गोंड पेंटिंग के बारे में बताएंगे और आप लोग गोंड पेंटिंग कैसे बनता है वो भी आज देख पाएंगे और उनके कुछ बने हुए निदर्शन भी हमारे साथ है. तो अलमति विस्तारेनो मैं इंदिरा जी से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो सेशन शुरू करें. At the moment, later we will use it. And if anybody has some question later in the process. So you already know that the Gonds, they live in different states. But you must be wondering why only from Madhya Pradesh these beautiful artworks have evolved. So there is a story behind it. Varier Elvin, the story begins actually quite a few years back with Varier Elvin. He was an anthropologist and he had gone to Madhya Pradesh, and he was, in fact, in some place he had written that I wanted to change their way of life, and the vigor and the creative energy of the people, that changed me. And he, in fact, he married a Gond woman and he lived there in Patangar, and the journey began from there. He was very worried that so many schools are being set up all over the country, but not in a single school anything about Gond art, anything about Adivasi art was being taught. And he was thinking, he would think that all these children with so much of energy, with so much of creativity inside, they would go to these schools and they would lose touch with their cultural roots. So
he began to collect lots of folk tales, and then that's how the journey began, you know. Now, most of the tales, where did he find those tales? From the Pradhan community of the Gonds. Now, who are the Pradhan community? Among the Gonds, they all belong, Anand Singh Shyam, Subhash Vyam, Durga Vyam, they all belong to Pradhan, among the Gonds. Anand Singh Shyam will tell you in detail who are the Pradhans. They are the priests, they are the storytellers. And so he would collect lots of stories from the Pradhan community. And then around 30 years back, J. Swaminathan, who was the, you all know that he was the director of Bharat Bhavan in Bhopal, and he wanted to put contemporary art, folk art, Adivasi art, modern art, all in one place. That's how he sent his students, and the first artist who was, he was Jangar Singh Shyam. He started painting on canvas and white sheets with acrylic colors. He was so thrilled. He said that this modern brush, it's so fine, and I can, you know, bring out the subtleties, the nuances of the stories through the brush and through the colors. Till then, they would use natural colors, natural brush. About that, we will hear more from the artists. And so the journey began. And Jangar Singh Shyam was such a person that he would, you know, he would go to villages and he would encourage them to paint. I think Anand Singh Shyam, aap Jangar, you know, contemporary hai. Wo, phir Anand Singh Shyam, jab Durga Bai aayi Bhopal, Anand Singh Shyam said, ki aap zara painting karke dikhaiye, aur phir wo le gaye Jangar Singh Shyam ke paas. Is tarah, ek ke baad ek, you know, sare artists were discovered. And this, their journey had begun. Now, with, you know, like in other states, the Gonds, for example, in Maharashtra, recently I got in touch with a Gond person was telling me that there was an engagement in his house. And it was all vegetarian food. So I was quite shocked. Vegetarian food, you know, during a ceremony, it's very unheard of among the Gonds. So that is the problem. They are being influenced by the dominant culture over there, and they lose touch with their cultural roots. That is the problem. But in Madhya Pradesh, because of these paintings, the children, they go to schools, they, in fact, in many places I had heard that we have stopped putting tattoos, you know, Gudna tattoos, because people laugh at us. But that's their cultural root, you know, like these are all vanishing. So here, through the paintings, the second generation of the Pradhan community, they're so well aware. Roshan is here. There are their children. They're all aware of their cultural roots. They know all the narratives. Now, Pradhan community, since they are the, they took up the contemporary method of painting, they used narratives to a great extent. They felt that this is our cultural root, this is our tradition, we have to. Now, who are the Pradhans? Anand Singh Shyam will tell you more about. नमस्ते, मेरा नाम आनंद श्याम है और मैं 25-30 सालों से पेंटिंग का काम कर रहा हूँ. और जब भारत भवन, हमारा इतिहास छोटा सा है, जब भारत भवन बना था तो उस समय जे स्वामीनाथन जी हमारे गांव आए थे. और जे स्वामीनाथन का जी का एक, मतलब स्वर्गीय जे स्वामीनाथन जी, उनका एक था कि भारत भवन बनाना था उनको. और वो, उनका जन्म शायद केरल में हुआ था और वो, उन्होंने अध्ययन दिल्ली में किया था और वो जाके कश्मीर में रहते थे. और कश्मीर के बाद फिर उन्होंने देखा कि मुझे एक आर्ट का सेंटर बनाना, जहाँ पर सारे फोक आर्ट हो, सारी ट्राइबल आर्ट हो और मॉडर्न आर्ट हो, और जितनी भी कला है, वादन हो, गान हो, नाटक हो, तो सारा एक एक, एक संस्था हो जहाँ मिल बैठ के, फिल्म हो और वाद्य यंत्र हो, साहित्य के वाद हो. तो उन्होंने कहा कि हमें मध्य प्रदेश, उन्होंने चुना मध्य प्रदेश का भोपाल चुना और वहाँ पर उन्होंने भारत भवन का निर्माण किया.
जब भारत भवन के निर्माण किया तो जैसे आप लोग स्टूडेंट हैं वैसे मध्य प्रदेश के स्टूडेंट को उन्होंने चुना, मध्य प्रदेश के चार मतलब फाइन आर्ट के चार फाइन आर्ट और इन्हें छत्तीसगढ़ आर्ट का जो अभी छत्तीसगढ़ में चला गया, पहले मध्य प्रदेश में था वो खैरागढ़ यूनिवर्सिटी, तो वहाँ से कुछ स्टूडेंट लिए और ग्वालियर से स्टूडेंट लिए फाइन आर्ट के, और इंदौर से लिए और जबलपुर से लिए और भोपाल से लिए। भोपाल में तो नहीं है फाइन आर्ट का कॉलेज, पर चार जगह स्टूडेंट लिए, और स्टूडेंट को उन्होंने कहा कि आप चारों दिशा में जाइए भोपाल से, राजधानी भोपाल है, और चारों दिशा में जाइए तो और कला को ढूंढिए आप कि गांव में कैसे लोग रहते हैं, कैसा उनका रिवाज है खाने का पीने का रहने का, और क्या वो लोग का उनका ट्रेडिशन क्या है और कैसे काम करते हैं। जैसे कि आप एक मटका लेते हैं, मटका मतलब उसमें टेराकोटा में जाएं आप, तो टेराकोटा में आप जाएंगे तो मटका होगा, मटके जो बनाने वाला है वो उसको कोई नहीं कहता कि आप इसमें घोड़े बनाइए या फिर उसको डिजाइन कीजिए कुछ कीजिए, लेकिन अपने मन से वो मटके में एक डिजाइन बनाता है और उसको बेचता है, ट्रेडिशन हो जाता है। आप बुंदेलखंड वहाँ मध्यप्रदेश की बात बताऊँ आपकी, मध्यप्रदेश में बुंदेलखंड में जाएंगे तो अलग मटके का डिजाइन होगा, आप मालवा में जाएंगे तो मालवा में अलग होगा, आप गोंडवाना में जाएंगे तो गोंडवाना का अलग होगा, और आप चंबल के साइड में आएंगे तो चंबल संभाग में या फिर उनका अलग एक रीति रिवाज होगा, अलग तरह के डिजाइन होंगे। हमारा गांव भी उसी तरह से हम लोग जीते खाते थे, रहते थे गांव में सभी लोग। आज हम तो ये जो चित्र हैं, ये हमारे चित्र हैं, ये एक भित्ति चित्र हैं, तो ऐसे स्टूडेंट उन्होंने ढूंढने को भेजा कि जाओ आर्टिस्टों को ढूंढो कहाँ हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, तो ये आर्टिस्ट वहाँ भोपाल से निकलते हैं, चारों तरफ फैलते हैं, 20-20 आर्टिस्टों का ग्रुप होता है, और वो जब हमारे गांव जाते हैं तो उस ज़माने में क्या था कि अभी भी उसका इस्तेमाल होता है, एक वाइन शॉप होता है, एक स्टेशन होता है और एक बस स्टैंड होते हैं, तो वहाँ जो लोग रहते हैं वहाँ बहुत ज़्यादा एकत्रित रहते हैं, या फिर बैंक होता है जहाँ पैसे मिलते हैं, तो जगह जगह में क्या था कि गाँव के लोग वो हमारे महुआ एक वृक्ष होता है, उसका वो लोग वाइन बनाते हैं, शराब बनाते हैं, तो उसका एक घर होता था, और वहाँ सारे गांव के लोग इकट्ठे होते थे, और वहाँ पर क्या होता था कि जो हमारे चाचा जी जनगढ़ सिंह श्याम जी थे और मैं था उस समय, तो उसमें उस जगह में हम लोगों ने पेंटिंग बनाया था, तो पेंटिंग बनाया तो उसमें उन्होंने कहा कि भाई क्या बनाओ पेंटिंग, तो उन्होंने कहा नहीं एक तितली बनाओ, एक चिड़िया बनाओ, एक पेड़ बनाओ और उसके साथ लड़की जरूर बनाओ। तो चूंकि पुरुष प्रधान देश था, उसमें पुरुष में हम वैसे हम लोग मात प्रधान शक्ति सत्तात्म है, हम लोग माता को हम लोग मानते हैं, माँ को हम लोग मानते हैं और माँ को पिता से ज़्यादा मानते हैं, हमारे प्रकृति नीति रिवाजों में ऐसा होता है कि फर्स्ट पर्सन ऑफ मदर। तो उन्होंने कहा कि हमारे जो पीने वाले उन्होंने कहा कि इसमें आप लड़की का चित्र बनाओ और पेड़ का चित्र बनाओ और पशुओं का चित्र बनाओ, क्योंकि वहाँ पीने वाले होते हैं और वो उसको देख देख कर पीते हैं और नाचते हैं गाते हैं। हमारे यहाँ मतलब पीना भी होता है, खाना भी होता है, नाचना भी होता है, गाना भी होता है, और गाने के साथ साथ रात भर गाते हैं नाचते हैं। कर्म का वृक्ष होता है और कर्मा डांस होता है और शैला होता है, जो हम लोग कर्म की पूजा करते हैं और वृक्ष की पूजा करते हैं और रात भर डांस करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ऐसा करते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। एक स्टोरी बहुत बड़ा है ये, जो बरसात से लेकर के अनाज उगाने से लेकर के गर्मी तक चलता है, वो पूरा साल भर चलता रहता है, उसको हम लोग शैला डांस कहते हैं, शैला। और शैला जो है वो हल से जुड़ा हुआ रहता है, हल से जो हल की जो होती है डंडी जिसमें बैल फानते हैं उसको शैला बोलते हैं, और वो सैल जो होता है जो दो चीज़ होती हैं, तो दो चीज़ दो डंडे होते हैं, उसकी पूजा करते हैं, पूजा करने के बाद फिर वो सारा पूजा करने के बाद जब अनाज आता है तब तो वो सैला एक दूसरे के गांव में जाते हैं, कंपटीशन होता है, जैसे आज क्रिकेट का मैच होता है, एक दूसरे देश से होता है, दूसरे स्टेट से होता है, तो हमारे क्षेत्र में क्या है, डांस का कंपटीशन होता है, एक दूसरे के करते हैं। पर ये जो भित्ति चित्र है, हम लोग अपने गाँव को सजा करके रखे थे, वो फीस में तो बनाए थे, जहाँ पर वाइन होता है वो फीस बोलते हैं उसको, फीस में तो हम लोग बनाए थे, पर प्रत्येक महिलाएं जो हैं, जैसे हमारी दुर्गा बाई है और हमारी पत्नी है, तो वो और जितनी महिलाएं हैं वो अपने घर में जो मेहमान आते हैं उनको मतलब आकर्षित करने के लिए अपने घर को आंगन को लीप झाल के और उसमें भित्ति चित्र बना करके रखते थे। तो भित्ति चित्र जो है वो गोबर और मिट्टी और प्राकृतिक
मतलब उसको लगा करके उभार करके उसको बनाते थे, और उभार करके बना करके पूरा हमारा जो घर है, जैसे आप अभी का मॉडर्न जो संग्रहालय होते हैं, मानव संग्रहालय आपने देखा होगा, म्यूजियम ऑफ मैन, तो हमारा जो गांव था वो म्यूजियम ऑफ मैन था, जीवंत संग्रहालय अभी भी है। हमारा गांव एक टेकरी में है, बहुत ऊंचे टेकरी में है, तो वहाँ पूरा टेकरी से लेकर पूरा गांव हमारा सजा हुआ है। आज भी बहुत से लोग आते हैं, जैसे कि आपने कहा कि वेरियर एलिमिन 1920 करीब में आए थे, वेरियर एलिमिन जी लंदन के रहने वाले थे, और जब वो देश आज़ाद हो रहा था 1947 में करीब, तो उन्होंने गांधी जी से कहा कि गांधी जी मैं लंदन नहीं जाने वाला, आई लिव हेयर, मैं इंडिया में रहूँगा और रिसर्च करूँगा और लोगों ट्राइबल के ऊपर मैं काम करूँगा। तो गांधी जी ने कहा कि अच्छा ठीक है, तुम लंदन मत जाओ, तुम डिंडोरी चले जाओ, तुम ट्राइबल चले जाओ, ट्राइबल के क्षेत्र में रहो, काम करो, कोई पूछे नहीं आपको। तो वो हमारे ट्राइबल में आया और उन्होंने हमारी जो मिसिस है उसकी बुआ से शादी किया, प्रधान कम्युनिटी के हम लोग। प्रधान मतलब होता है कि गोंड जो होती, गोंड की सात भाई होते हैं, सात भाई में एक छोटा भाई है, एक खेती करेगा, एक गाय चराएगा, एक कपड़े का काम करेगा, और एक मतलब बाजा बजाएगा, शादी ब्याह में बाजा करेगा, और एक छोटा भाई, उसको बड़े देव ने पूजा का काम दे दिया था उन्होंने कि बड़े देव के आप पूजा करो, और पूजा करने के बाद आपको खेती नहीं करना, काम नहीं करना, कुछ नहीं करना, भगवान की पूजा करना है। तो घर घर जाके वो पूजा करता था, जैसे आज का जो ब्राह्मण है, वो उनका काम पूजा करना था, तो पूजा करने गाँव गाँव जाते थे, उसके बदले उनको अनाज देता था वो प्रधान कम्युनिटी। तो प्रधान कम्युनिटी के पास एक बाजा होता है, वाद्य यंत्र, उसका नाम है बाना। तो बाना बजाते थे जो गोंड राजा थे, पहले गोंडवाना में गोंड राजा हुआ थे, गोंडवाना स्टेट हुआ करता था, तो वहाँ एक राजा रहते थे। राजा जो है ना, राजा जी है, 20-20 गांव में एक प्रधान छोड़ दिया था कि भाई इन लोगों को आप संभाल के रखना। तो वो कहानी सुनाते थे, कहानी सुनाते सुनाते सुनाते, अब उन्होंने भाई मुंह से कहानी सुनाना, आप बोलो, बोर हो रहे कि मैं क्या सुना रहा हूँ, लेकिन ये कहानी अगर मैं वाद्य यंत्र से सुनाता, कुछ सुनाता, तो आप लोग सोचते अरे बहुत अच्छा कहानी है, बहुत अच्छा इंटरेस्ट है, इसमें संगीत भी है, गाना भी है, डांस भी है। तो हम लोग गाना गा भी रहे हैं, डांस भी कर रहे हैं, इंजॉय भी कर रहे हैं, और पूरा रात निकल गया, चांदनी रात है, वह गांव में तो लाइट है नहीं, तो चांदनी रात है, बरगद का पेड़ है, और सब लोग हम डांस कर रहे हैं। पेंटिंग बनाया है उन्होंने, दुर्गा बाई ने, ये सुभाष जी ने बनाया पेंटिंग, उसके बारे में बताएंगे स्टोरी आपके बारे में। और हम लोग जो बनाते हैं जो पेंटिंग, तीन तरह की पेंटिंग होती है, जैसे कि आपने बताया, एक तो भगवान के लिए बनाते हैं कि भगवान को कैसे आप मानते हैं, कैसे पूजा करते हैं, कौन कौन से भगवान हैं। ये भगवान जो है कब प्रकट हुए, 1980 में जब जे स्वामीनाथन जी जनगण जी को लेके आए, तब वो भगवान जो है प्रकट हो गए, कहाँ, केनवास के अंदर में। तो भाई उन्होंने कहा आपके देवता कौन, उन्होंने रात माई, अब रात तो है पर दिखाई नहीं देता, पर माई है, रात माई खुड़खुड़ी, रात दिखाई नहीं दे रहा है, पर वो उसको माई क्यों को दे, पिता क्यों नहीं कहा, ये धरती माता भी है और आकाश पिता है। तो उन्होंने कहा कि रात माई की तुम अब स्टोरी, आप जैसे राइटर लोग, आप लोग नाटककार लोग बैठे, आप स्टोरी बनाएंगे आप लोग। तो कहा जनगण जी ऐसा करो, आप एक देवता बनाओ, तुम्हारा रात माई की देवता बनाइए, आप कैसे बनाते रात में। उन्होंने कहा काला काला पेंटिंग, ये रात रात है, पक्षी है और हिरन है, वो रात में बैठे हुए हैं अपना, आप लोग स्टेज बनाएंगे तो एक रात का सीन दिखाएंगे, ब्लैक डांस करेंगे पीछे के साइड में। तो उन्हें कहा रात की देवी बनाओ, रात की देवी बना दिया, वो माता प्रकट हो गई 1980 में। उससे पहले कहीं में थे, हवा में थे, और एक पत्थर रख देते थे हम लोग कि ये रात माई यहाँ है, और वो गांव वालों को मालूम होता था कि रात माई कहाँ पर है, ठाकुर देव कहाँ पर है। अब बोलो ठाकुर देव है, ठाकुर देव कहाँ है, उन्हें कहा नहीं एक चौराहे में है, उसका स्थापित है। तो वो पंडा को मालूम है कि वो ठाकुर देव कहाँ, उसका मंदिर नहीं है वहाँ पर, उसका स्थान नहीं है वहाँ पर, एक छोटा सा एक जगह है जहाँ एक पत्थर रख दिया गया एक पेड़ के नीचे में, और उसको मालूम है, जो हमारे पिताजी हैं, हमारे दादाजी, उनको मालूम है कि ठाकुर देव कहाँ है। अब उन्होंने कह दिया कि जो साहित्यकार, उन्होंने कहा भाई ठाकुर देव कहाँ है, हमारे गाँव में है ठाकुर देव, गाँव में नहीं पूरे जिले में है, महाराष्ट्र में है, MP में है, छत्तीसगढ़ में है, सब जगह ठाकुर देव, एक ही संस्कृति, एक ही धर्म को मानने वाले लोग हैं, पर वो अज्ञात हैं, उनको किसी ने देखा नहीं। पर जब वो जनगण जी यहाँ आते, हम लोग जब यहाँ आते, तो उन्होंने कहा भाई ठाकुर देव को बनाओ,
अब ठाकुर देव कैसे हैं? नहीं, वो तो घोड़े पे चलते हैं, घोड़े पे सवार हैं, और घोड़ा उनका जो है यान है, मतलब उसका जो जिस पे चलते हैं वो वाहन है, उसका वाहन है, घोड़े पे चलते हैं और वो त्रिशूल लिए होते हैं। तो उन्होंने कहा, जनगढ़ जी, आनंद जी, ऐसा करिए आप वो ठाकुर देव को बनाइए इस कैनवास पे। हमने कहा चलो भाई, ठाकुर देव घोड़ा बनाया और उस पर ठाकुर देव बैठा दिया। भाई इसका काम क्या है ठाकुर देव का? नहीं, इसका काम है कि चोरों को पकड़ना और भूत को भगाना और रात में घूमना। अच्छा, ये काम है उसका? साहित्यकार जी ने पूछा हमसे कि इसका काम क्या है। उन्होंने कहा नहीं, इसका काम तो ऐसा है कि चोरों को पकड़ना, भूत को भगाना और जो भी बाहरी आत्मा जो महामारी होती है उसको रोकना। तो कैसे रोकेंगे, घोड़ा तो दिख नहीं रहा है। नहीं, वो सब आकाश में हो रहा, वो घूम रहा, सब ठाकुर देख रहे थे। देखा, आप चोरी मत करना, सबको मालूम होगा कि भैया ठाकुर देव रात में घूम रहे हैं, आप चोरी नहीं करना, उस गांव में चोर पैदा नहीं हो रहा, उस गांव में चोर पैदा नहीं हुआ। आज भी हमारे घर में ताले नहीं लगते, आज भी आप फाटक लगा चले जाते हैं, ठाकुर देव हैं, चोर नहीं आएगा। और चोर भी आएगा तो चढ़ेगा कैसे, उसका पांव का निशान तो हो जाएगा, पांव का निशान मिला लेंगे और ओझा को बुलाएंगे और तंत्र मंत्र देखेगा, पता लगाएगा चोर कहां से है। तो एक खुरापात जो लड़का होता है, एक गांव में तो बहुत से लोग होते हैं, एक नौटंकी वाला नाटककार होता है, वो जो एक आदमी जो होता है वो लड़की का भेष बनाता है, वो सबको हंसाता है। सबके गांव में आप जाएंगे या मोहल्ले में जाएंगे तो एक जो है ना हंसाने वाला होगा, जो कहानी कहता है और हंसाता है, एक कहानी कहने वाला होता है बुजुर्ग। एक माँ होती है जो बुजुर्ग होती है, सबसे होती है, वो ओटले में बैठती है और कहानी सुनाती है। और एक वो हंसाने वाला होता है जो हंसाता है, नाचता है, गाता है, सबको दिल बहलाता है। और एक नाटक वाला होता है, एक बाजा बजाने वाला होता है, और सारे लोग होते हैं गांव में, गम्मत पार्टी होती है, सब लोग मिलकर के खुशी खुशी जीवन यापन करते हैं। लेकिन उसमें एक गुंडा, बदमाश, एक खलनायक भी होता है, उसकी नज़र जो हर चीज़ में होती है। उसकी नज़र में वो वाइन में होगी कि कहाँ से मैं वाइन लेके पी लूँ, उसे छीन लूँ, उसे झपट लूँ, या उसने ज़्यादा सामान बेचा है तो उस पर उसकी नज़र हो जाता है कि इस टाइप से। वो एक सारे जो चीज़ हैं गाँव के अंदर होते हैं, उसमें नायक भी होता है, खलनायक भी होता है, कहानी भी होती है। और तो ऐसा गांव में एक रीति रिवाज चलता है। तो उन्होंने कहा कि ऐसे धर्म का निर्माण हुआ, जो धर्म की बात बता रहा था कि देवों का हम लोग चित्र बनाया। उसके बाद कहा कि भाई सुंदरता के लिए चित्र बनाओ, तो सुंदरता के लिए चित्र बनाया, सुंदर परक हो गया कि हम अपने दीवार में सुंदर चीज किसी को लुभाने के लिए बनाएंगे। यानी दुर्गा भाई ने आपने कहा कि दुर्गा भाई ये तुम्हारा घर है, ये आंगन है और ये दीवार है। उसकी माँ ने उसको सिखाया, हमारी पत्नी को हमारी माँ ने सिखाया, हमारे बच्चों को हमने सिखाया। उन्होंने अपने, अब चूंकि दुर्गा बाई की शादी भी होने वाली है, उसको उसके मंगेतर देखने वाले आने वाले भी हैं, उसकी शादी भी होना, उसको ज़िंदगी को चलाना है, तो वो सारे चीज़ों को सीखना पड़ेगा कि आंगन को कैसे सजाना है, खाना कैसे बनाना है और लोगों को कैसे लुभाना है और क्या करना है। तो आंगन को वो ढिगना में लिखते, जैसे मांडना होता है, इस तरह से करती है वो आंगन के अंदर में डिजाइन। तो उसमें लोग फंसते चले जाते हैं, वो कितना अच्छा ये डिजाइन बनाया है आंगन में, ढिगना कितना अच्छा लगाया है, किसने बनाया है सब? नहीं, वो तो दुर्गा ने बनाया। ओ वेरी गुड, बहुत अच्छा दुर्गा, तुमने काम किया, कितना अच्छा। तो जिसने बनाया उसको देखने की भी इच्छा होती है, किसने बनाया। जैसे कि आपके NSD में एक हमारे शिवू जी हैं, अभी उन्होंने कहा कि यार मैं भी तुम्हारे कास्ट का हूँ, गोंड हूँ, पर मैंने देखा कि आपके बारे में स्टोरी यहाँ लिखी तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं तो 30 साल से यहाँ काम कर रहा हूँ, अरे मैं आपसे मिलना चाहता था। मैंने कहा ठीक है भाई, आपने मिलना चाहता, हम लोग कभी आए थे यहाँ पर मैडम, ये हम लोग जब ललित कला अकादमी में एग्जीबिशन हुआ था तो आपके पीछे यहाँ पर रुके हुए थे हम लोग, तो एग्जीबिशन हम लोग करके गए थे। तो उनको अच्छा लगा कि मैं आई एम गोंड और ये गोंड के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, तो उसको मिलने की इच्छा हुई, तो हमसे वो मिल गया। तो पहला हो गया धर्म के बारे में चित्र, दूसरा हुआ सुंदरता के लिए, और तीसरा साहित्य के लिए। अब साहित्य के लिए क्या इसमें मसाला है? उन्होंने कहा नहीं, इसमें साहित्य के लिए बहुत सारे मसाला है, क्योंकि प्रधान जो है वो गोंड को कवर करने के लिए, गोंड राजा ने वहाँ 20 गांव के अंदर छोड़ा था कि इन सारे जीवों को जो बोल सकते हैं, गा सकते हैं, सुन सकते हैं और सबसे अच्छे हंस सकते हैं,
भगवान ने हमको जो चीज दिया है सबसे अलग बनाया है वो हंसने का, देखने का, सुनने का, समझने का। बाकी और चीज़ों से हम भिन्न नहीं हैं, वो भी खाना खाते हैं हमारे जीव जंतु जो है, और हम भी खाना खाते हैं। हमारे में डिफरेंट है कि हम हंस सकते हैं, बोल सकते हैं, सुन सकते हैं, लिख सकते हैं, और दुनिया को, दुनिया के पीछे पीछे से हम चल रहे हैं। दुनिया के लिए मुकाबला तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन चलने की कोशिश करते हैं कि 60 साल में हम क्या करें, इतने जल्दी भागा भागी में 60 साल के अंदर करें क्या। तो उसके अंदर नाटक भी है, गाना भी है, इतिहास भी है, मास्टर भी है, टीचर भी है, वैज्ञानिक भी है, सारा चीज़ बनना है। इसको एक दूसरे को सौंप के जाना है हमको इस दुनिया को संभालने के लिए। तो लोगों ने कहा कि साहित्य में आप लिखिए, मतलब चित्र बनाइए। तो साहित्यकार भी जुड़ गए इससे, उन्होंने कहा कि आप चित्र बनाओ। तो उन्होंने कहा किस पे, इस स्टोरी पे चित्र बनाओ आप, ये जो स्टोरी है इस पे चित्र बनाओ। उन्हें स्टोरी दे दिया। अब थाईलैंड, इंडिया का तो मध्य प्रदेश की स्टोरी हो गई, जिले की स्टोरी हो गई, मध्य प्रदेश की स्टोरी हो गई, इंडिया की स्टोरी हो गई, उस पर चित्र बना दिया हमने। गोंड पेंटिंग, आप गोंड पेंटिंग टाइप करेंगे नेट में जाएंगे तो गोंड पेंटिंग आपके आ जाएगा और आप देख लेंगे उसको, आर्टिस्ट को भी मिल लेंगे। आज इतना तरक्की नेट ने कर लिया। तो साहित्यकार के लिए मसाला मिल गया। और हमारे जो कहानी, जो प्रधान लोग थे, जो लुप्त हो रहा था, अब राजा महाराजाओं का वो खत्म हो गया था, और ख़त्म होने के बाद जो है ना, अब स्वतंत्रता आ गया। स्वतंत्रता के बाद बैरियर एल्विन जैसे लोग निकले, इतिहास लिखा उन्होंने ट्राइबल के बारे में, हमारे बीच रहे। और शादी इसलिए किया उन्हें, शादी इसलिए किया हमारे कम्युनिटी से, उन्होंने असम में भी शादी किया, मध्य प्रदेश में शादी किया, और झारखंड में भी शादी किया, और छत्तीसगढ़ में भी शादी किया, शायद ट्राइबल महिलाओं से शादी किया उन्हें। क्यों किया शादी? क्योंकि ट्राइबल ऐसा होता है कि ट्राइबल अंदर की बात नहीं बताता, ट्राइबल जो अंदर की बात नहीं बताता। क्यों अंदर की बात कब बताएंगे? जब उसके अंदर में आप जाएंगे, उनके साथ रहेंगे, स्थापित करेंगे, तब। तो ये कहानी का सिलसिला चलता रहता है। कहानी बहुत सारे हैं, मैं अब समय कम है, लेकिन मैं आपको बना जा थोड़ा सा, एक दो मिनट लूंगा, दो मिनट। ये स्वर्ग की कहानी है। अब हाँ, एक मिनट, थोड़ा सा कहानी हम बाद में आएंगे। अब दुर्गा भाई को बुला, कैसे शुरू बहुत अच्छा, आनंद जी ने बहुत खूबसूरती से पूरी जर्नी को उन्होंने बताया, क्रिएटिव जर्नी। अब दुर्गा बाई जैसे शुरुआत बहुत छोटी सी थी, 5 साल की थी, शी बिगैन व्हेन शी वाज ओनली 5 years old, और किस तरह उसकी माँ ने उनको सिखाया और क्या क्या सिखाया उसके बारे में बता के आपको फिर वो कुछ बना के दिखाएं। मेरा नाम दुर्गा बाई व्याम नाम है। सबको नमस्ते। मैं सबको, आनंद जी भैया ने सब तो बता ही दिया है। मैं शादी ब्याह के बारे में और त्यौहार, फागुन त्यौहार और दिवाली त्यौहार के बारे में, जो मैं सजावट किनाने ढीगना के काम, मतलब दीवार में, आंगन में जो बनात रहा वो अभी मैं बताथूँ और बनाऊँ अभी वो सीट में। और मैं जो चूही, जो मिट्टी कौन से कलर में बनात रहा हूँ वो बताती हूँ, खाना हूँ। चूही माटी होती है सफ़ेद रंग, और काला मिट्टी होती है, और रामराज मिट्टी पीली होती है, जो नर्मदा मैया माँ अमरकंठक में घटना घटी से ओखर रंग के हरदी गिरे रहे वो मिट्टी है इसे। तो इन चारों कलर में मैं मतलब ढिगना बचपन से बनाते आए हूँ। और अभी जो ये भोपाल में आने के बाद जनगढ़ सिंह श्याम ने जो कलर, ये चित्र जो बनाई है, जो उसी के आने के बाद शुरुआत हुआ है या चित्र सीट और फिर कलर के बारे में। और मैं जो पहली बनाता रहा हूँ मैं बचपन में, ये मिट्टी के कलर डिगना के काम बीठी चित्र है। तो अभी मैं ये बना के दिखा हूँ, यही है मोर अपना बात। नमस्कार। हाँ, मेरे नाम सुभाष सिंह व्याम है। मैं पाटनगढ़ डिंडौरी जिला के रहने वाला हूँ, और दुर्गा जो है मेरे गांव से थोड़ा सा दूर है, बरबसपुर उनका गांव है। और हम लोग जो है, मैं पहले लकड़ी के काम किया करता था और मिट्टी का भी काम किया हूँ। जब से
ये मेरे माँ बाप और मेरे से ज़्यादा कहानी तो दुर्गा के पास हैं, लेकिन मैं कुछ कहानी भी बताऊंगा अभी। तो ये हमारा शुरू जो पेंटिंग का जो शुरू हुआ है, तो ये सारी बात तो आनंद जी ने बताई दिया है, लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि मेरे जनगढ़ सिंह शाम जी मेरे जीजा हैं और उनके पत्नी मेरे बड़ी बहन हैं। तो उनके पीछे जो है हम लोग जितने अभी कलाकार भोपाल में हैं, उनके परिवार पूरे और उनके साथ साथ गांव के लोग भी आके भोपाल में बसे हुए हैं अभी। तो वो जो है जो जय स्वामीनाथन जी ने, और ये अभी जो ये जो बना रहा है ये ढिगना है, थोड़ा बड़ा बड़ा करके बनाना ताकि, और अलग अलग ढिगना, ये यही जो है पहले दिवाली में इसी से शुरू हुआ है कैनवास और पेपर में। कुछ ये ढिगना के नाम भी होते हैं, ये ढिगना है वो ढिगना है करके, और ये शादी ब्याह और त्यौहार में सजावट के लिए हैं। जैसे अभी मकान में अच्छा से सजावट करते हैं, वैसे गांव के लिए सजावट के लिए है। ये परंपरागत रीति के पेंटिंग है, इसी से कैनवास और सीट में अभी लोग काम करते हैं। तो हमारे वो जो बताया जय स्वामीनाथन जी ने कलाकार ढूंढने के लिए जब पाटन गया, पाटन जाने के बाद उनको एक हनुमान जी बना हुआ दिखा दीवार पे, जो वो जनगढ़ सिंह श्याम का एक हनुमान जी बना हुआ दिखा, वो अभी भी अभी वो फोटो में है उनके पेंटिंग में। तो उसको देख के जो है, तो ये कौन बनाया है इस करके, तो उस समय शायद मेरे जनगढ़ सिंह श्याम जीजा जी ने भैंस चराने गया था, वो भैंस चराते थे, छोटा था तो भैंस चराने गए थे, तो उसको ढूंढ के लाओ जाओ इसको कौन बनाया है करके। तो गए तो उसको लाया और उसको दिखाया कि ये कौन बनाया है करके, तो उनने कहा मैं बनाया हूँ करके। तो उनने तीन चार लोग को ला रहे थे वो लोग, तो बाकी लोग तो गाड़ी से कूद के चले गए कि हम नहीं जाएंगे करके। तो इसको कुछ पकड़ के कुछ समझा बुझा के इनके माँ बाप ने भेज दिया कि जाओ बेटा कुछ नहीं करेंगे, अच्छा रहोगे, ऐसे करके कुछ लोग कूद काद के गाड़ी से चले गए। तो आने के बाद इनको सीट में और कलर में बोले जो भी आपको बने आप बनाते चलो ऐसे करके। तो अभी श्याम जी ने तो पूरा बात बता दी कि देवी बनाओ, दुर्गा बनाओ, दुनिया भर के बनाओ करके। तो इस वहाँ से ये पेंटिंग जो है तो शुरू हुआ है, और कहानी में हमारे पेंटिंग जो है पूरे कहानी के आधार से चलते हैं। इसलिए चलते हैं क्योंकि हमारा कहानी जो है एक परंपरा रीति है, और उसके आधार से पेड़ है, गाय है, नदियाँ है और पहाड़, जो भी चीज़ है तो हमारे से बिल्कुल एक लगाव है। तो हमारे जो जानवर हैं तो ये सब सारी जो है तो हमारे इस कहानी में चलते हैं। तो हमारे कुछ ऐसे पेंटिंग हैं जो हमारे कहानी में, जैसे काजल मछली एक, उसमें बहुत ऐसे कहानी है जो बहुत एक बताने का भी बहुत ये है। जैसे काजल मछली के कहानी है, तो काजल मछली के कहानी में एक भाई होता है और एक बहन होते हैं उसमें, और माँ बाप जो है बूढ़ा हो जाते हैं, माने काम बूता नहीं कर पाते हैं। लड़का जो है हल चलाने जाते हैं, और वो उनके बहन जो है उनके लिए खाना ले जाते हैं, रोज़ हल चलाते हैं वहाँ खेत में। तो वैसे हल जोतते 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 जो है, तो एक दिन उस भाई ने, एक नाला है उस खेत के पास में, और उस नाला के अंदर थोड़ा सा पानी है, उसमें एक सुंदर सा एक मछली है। तो मछली को देख करके जो है वो भाई जो है, तो उसको देख देख के उसको बहुत प्यार हो जाते हैं। बहुत प्यार होने के वजह से वो जो हमारे इधर पहले गरीबी के कारण खिचड़ी टाइप के खाना बनाते हैं, जो पतला होता है, पानी जैसे होता है और सीथा होता है। तो वो सीथा को जो है वो मछली को रोज़ खिलाते थे, और
पसिया पसिया को वो पी जाते थे। उसको इतना प्यार हो गया कि वो मछली के बगैर वो रह ही नहीं पाते थे। तो उसके बहन जो है सोचते हैं कि अरे ये तो मैं अच्छा इसको खाना खिलाता हूँ लेकिन ये दुबला पतला होते जा रहा है, क्या बात है। ऐसे करके एक दिन सोचा, दो दिन सोचा, सोचते रह गए। एक दिन उसके मन में आया कि इसको मैं देखूं तो ये क्या कर रहा है, मैं तो इसको रोज़ खिलाता हूँ भैया को लेकिन ये पतला होते जा रहा है, क्या बात है। तो एक दिन वो पेड़ के पीछे छिप के जो है तो देखते हैं, और देखते हुए तो वो क्या करता है कि वो जो दाना होता है उसको पूरा वो मछली को खिलाता है और पानी पानी को अपना पी जाता है। उस दिन से देख के जो है तो वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं, भैया ऐसे करता है किसी दिन तो मर जाएगा भूखे भूख में, इस मछली को मारना चाहिए, इसको ख़त्म करना चाहिए। ऐसे करके जाके जो है तो अपने माँ बाप को बताते हैं, और जाके बता के यार जो है तो उसको मारने के लिए वहाँ पे जो मछली छींचना बोलते हैं हम, तो पानी को फेंक के मछली को पकड़ते हैं। तो उस तरीके से जो है तो अपने माँ बाप और बहन को आके उस मछली को पकड़ने के लिए वो लोग वो मछली के जगह में आ जाते हैं और पानी को फेंकने लगते हैं। तो इसमें एक बहुत सुंदर सुंदर गाना है कि जय पकड़ भैया, जय पकड़ माता, बहू लगो तोर, ऐसे बहुत सुंदर गाना है ये, दुर्गा गाते हैं इसको मुझे बहुत मुश्किल है हाँ वो पेंटिंग मत कर अभी, चल सुना थोड़ा नहीं वही से खड़े होके यही आ जा, यही आ जा। वो मछली लो पकड़े ला, हेलो नहीं आज आता है मछली लो पकड़े ले आता है वो खर, मतलब लड़का के माँ बाप आते हैं और उसके बहन आते हैं तीनों लोग। तब ये कथा है, वह कथा है कि पकड़ता है मछली ओकर ससुर, मतलब तो बोलता है वह काजल मछली बोलता है कि जय पकड़ ससुर तोरे काजल मछली लगो बहुरिया, ऐसे कहा तो वह फिर ऐसे बोलता है। ओकर बात फिर ओकर सास और ओकर बहन बोल पकड़ता है, तो बहन लगता है जय पकड़ नानन तोरे भौजाई लगो काजल मछली, ऐसे कहत फिर वह ऐसने बोलते जाता है पूरे, मतलब अपन सास ला बोलता है, अपन ससुर ला बोलता है, और फिर वो जो रहा है तीनों जन पकड़ के यार वो ले जाता है घर में, घर में ले जाता है, तब भी काटते हैं तब भी वो बोलता है पूरे घर में जाके वो साग बनाए डालते हैं तब भी बोलते हैं, उस सब काट के सब्जी बना रहे तब भी बोलते हैं। हाँ, उसके बाद जो रहा है तो काटने के बाद जो रहा है तो फिर हाँ, दुर्गा, लड़का के नानी हाँ, दुर्गा हाँ, तो गाना खकाई हूँ मैं पूरा कहानी बदल मतलब वो कह रहे हैं कि वो उसका भाई पकड़ रहा तो झे पकड़ मतलब मत पकड़ भैया मैं तुम्हारी भौजाई लग रही हूँ, और मतलब वो काटते हम अंतिम समय तक काटते बोलती कि मतलब मत काटो मैं तुम्हारी बहू लग रही हूँ, मैं तुम्हारी बहन लग रही हूँ। हर को मतलब उन्हीं का नाम ले लेके जो है तो यही गाना गाते गाते वो परेशान हो जाते हैं वो ठीक है वही से मतलब फिर उसके बाद जो रहा है तो वो जो रहा है तो वो कथा है कि लड़की ला फिर वह लड़का का बचाए देते हैं सब्जी, फिर उसके बाद जो रहा है तो वह लड़का नाने फिर वो कर लेता है साग बचाते हैं, तो वह लड़का ला कथा है वो खाना खाता है, तेन घरी बोलता है कि जय खाबे जय कापे पाती तोरे पत्नी लगो काजल मछली, ऐसे कहा फिर वह ओला बता देता है, फिर वह जाए कि वह बचा लेता है, फिर जाए कि वह जाए के फिर वो झदवा माँ फिर बता दे उस
ये दुर्गा के पास जो है एक एक अजीब अजीब कहानी है, लड़की लड़की में कनी ये काजल मछली है और एक कौन कौन से बहुत ऐसे कहानी है। इसमें फिर वो जो है बहुत बहुत मुश्किल खाना बन जाता है, सब्जी बन जाता है, तब भी बोलना और वो गाना बोलना नहीं छोड़ता है। लेकिन उसके जो ननंद है, नंद बनने वाली है, वो बहुत जिद्दी है और वो जिद्दी होने के मैं गाना शायद मुश्किल है, तो वो जो है वो खाना बना के सब लोग तो खाई जाते हैं लेकिन उसका जो भाई है वो नहीं खा पाते हैं। तो और वो बचा हुआ जो साग है उसको उसी पानी में ले जा के डाल देते हैं और डाल देते हैं और वो मछली जो है तो जैसे के तैसे जिंदा हो जाते हैं और जिंदा होने के बाद जिंदा मछली के वजह से वो कन्या उत्पन्न हो जाते हैं और कन्या उत्पन्न होने के बाद और वो जो वो भाई है उसके साथ वो शादी रचा लेते हैं और इतना सुंदर जोड़ी बन जाते हैं और उनका पूरा उस जगह में नाम रोशन होता है, राजा और रानी बन के वो जीते हैं और उस दिन से काजल मछली का नाम से कहानी है। और ये दुर्गा के पास एक बांसीन कन्या है कहानी है और दुर्गा जो है कहीं स्कूल गई नहीं है, न पढ़ी लिखी नहीं है और कभी कभी तो कहीं जाते हैं तो हिंदी भी नहीं आता हमको ठीक से, समझाना बहुत मुश्किल होता है। मेरे बच्ची है रोशनी, यहाँ है अभी है तो मैं थोड़ा सा इसको गायक तो है नमस्ते, मैं रोशनी व्याम, दुर्गा बाई व्याम और सुभाष व्याम की बेटी, और मैं यहाँ गाना तो नहीं लेकिन हाँ मैं उनको हेल्प कर सकती हूँ कि उन जो भी वो बोलना चाह रहे हैं उनकी स्टोरीज़ वो जिस तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पा रही है मम्मी जो अभी वो अच्छा वोट अच्छा ठीक है। सो एक छत्तीसगढ़ी सॉन्ग है तो उसको मैं गाती हूँ। कौन सा डेरी आँखी भर के सगुन जागे ना, जोड़ा कौआ बोले छानी माँ के ना, एदे मुने गा के डारा चिरैया बाटे चारा जरूर आबेना, एदे मुने गा के डारा चिरैया बाटे चारा जरूर आबेना। हे कोठा के छानी गरे ले गरे आके तय खपरा छवई दे बिना, ना तो पैरा है ना चारा का करो मैं बेचारा जरूर बिना, ना तो पैरा है ना चारा का करो मैं बेचारा जरूर बिना। थैंक यू सो मच। जी थैंक यू सो मच। हेलो, ये जो कहानी मैं आपको बता रहा था मैडम, मैंने बताया था कि हमारे समाज में क्या होता है कि हाँ ये स्वर्ग की रसेनी है, स्वर्ग सीढ़ी है, ये स्वर्ग जाने की सीढ़ी है। तो ये हमारे समाज में कहानी है कि पहले जो लोग कलयुग जब से कलयुग लगा है तब से लोग बाग कहना मतलब कि लोकोक्ति है कि लोगों का मरना शुरू हो गया और पहले लोग बाग जाते थे और वैसे के वैसे वो चेंज होके स्वर्ग से आ जाते थे। तो आज भी हाँ वो जाते थे, वो पूरा चेंज होते थे और वैसे के वैसे आ जाते थे और जब उनको
और एक एक करके दिखा दे, एक एक करके। उनको क्या होता था कि भगवान से संदेश आता था कि आज तुम्हारी मृत्यु है, तो वहाँ से दो लोग आते थे, मतलब गढ़ दो आते थे, गढ़ यमराज के दो गढ़ आते थे, उनको कहते थे भाई तुम्हारी आज मृत्यु है, आप आज को कल आपको जाना है। तो एक दिन पहले वो आते थे, और एक दिन पहले आकर के जब वो आते थे ये, तो उनको उनके जो घर वाले, जैसे ये इसकी मृत्यु है, इसकी पत्नी है, ये उसकी मृत्यु है, तो वो जो दो गढ़ हैं, पकड़ो इसको, ये ऐसे दिखाओ, ये जो है दो गढ़ हैं, ये खा रहे हैं पी रहे हैं, और मतलब उनका स्वागत किया जा रहा है कि भाई आज हमारी मेरी पत्नी की मृत्यु है, उनको तो हम ले जाओगे, तो तुम खा पी लो, उसके बाद ले जाना उसको। तो वो क्या, ये बड़ा ही पक्षी कहानी है, ये पक्षी कहानी, ये बड़ा ही पक्षी कहानी है, ये पेड़ है, उसके अंदर एक बड़ा ही पक्षी होता है, कठफड़वा इसको बोलते हैं हम लोग अपनी भाषा में, कठफड़वा बोलते हैं। तो कठफड़वा जो है वो अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था, तो अपनी पत्नी से इतना प्यार करता था कि वो अपनी पत्नी को छोड़ने नहीं जाता था। तो जब वो गढ़ लोग आते थे, ये है वो, जब गढ़ लोग आए, ये पक्षी है और ये कठफड़वा है ये, और उसकी पत्नी वो पानी दे रही, और दो गढ़ नीचे बैठे हुए हैं, तो इतने प्यार करता था कि वो उसको छोड़ने नहीं चाहता था कि मैं इसको स्वर्ग नहीं भेजूंगा। लेकिन वो उनको स्वर्ग तो जाना था एक दिन, किसी को मरना तो है, मृत लोक है ये, एक दिन आपको मृत्यु तो प्राप्त होना ही होना है। लेकिन वो क्या करता है, उनको खिलाता पिलाता है, इतना वाइन पिला देता है कि वो नशे में हो जाते हैं, और अपने घर में उसको वहाँ बंद कर देता है। पक्षी जो है पेड़ के अंदर जो है चित्र बना, वो जो आपने सबने देखा होगा पक्षी को, जो पेड़ के अंदर जो अपना घोंसला बनाते हैं, वो कई तल्ले बनाता है अंदर, अंदर में उसके एक दो मंजिला, तीन मंजिला बिल्डिंग होती है इसके अंदर में, वो पेड़ के अंदर में। तो वो किस बिल्डिंग में ले, किस कमरे में ले जाकर रख दे, वो सब लोग मिलके, जो पक्षी है ना, सब लोग मिलके तय करते हैं इनको बंद कर दो, देखते हैं कैसे ले जाएंगे। तो उसने उसको बंद कर दिया, ये गाना बजाना किया और बंद कर दिया उसको। और बंद करने के बाद अब वो यमराज भी भूल गए, अरे मैंने उसको भेजा था वो भाई को लाने के लिए, वो बढ़ई की पत्नी को, तो आए कि नहीं आए? तो बोले अभी तक नहीं आए, ये शंकर जी हैं और पार्वती जी हैं, दोनों इधर भ्रमण में निकले, तो पता चल रहा है कि वो तो ऐस कर रहा है, वो जो क्या कहते हैं बढ़ई पक्षी है, वो एक दिन बैठ के वाइन शॉप में क्या बोलता है, अरे तुम क्या बात करो, नशे नशे में बात हो जाती है, तुम क्या बात करोगे, मैं तो ऐसा है कि यमराज के दो गढ़ों को बंद करके रखा है 6 महीने से, वो जाने नहीं दे रहा उनको, तो उन्हें बंद कर, कैसे बंद कर लिया, अरे मैंने बंद कर लिया, वो मेरी पत्नी को लेने आए थे वो। अच्छा तुमने ऐसा काम किया? बोले हाँ यार, वो तो तुमने गलत काम किया। तो एक दिन शंकर पार्वती जी निकलते हैं, और निकलते निकलते जब वो यमराज के पास पहुँचते हैं, यमराज के पास पहुँच ये उनका मृत्यु हो गया, बैठे हैं लोग बाग, और वो इसकी कहानी है वो। तो जब शिव पार्वती जी वहाँ पर आए, तो यमराज के पास में, भैया क्या हाल चाल, तुम्हारा हिसाब किताब सही कि नहीं है? नहीं साहब सही तो है, लेकिन एक दो गढ़ जो है मिल नहीं रहे हैं, और एक पत्नी जो है वो बढ़ई की पक्षी पत्नी है जो, वो वापस नहीं आई। तो कहा यार ऐसा करो, अब ढूंढते हैं पृथ्वी लोग में, मृतक में आते हैं कहाँ है वो। तो जब शंकर पार्वती जी आए, घूमने लगे तो वाइन शॉप में उन लोग बात करते हुए मिला कि यार हमने तो उसको बंद कर दिया। तो वहाँ शंकर जी वाइन शॉप में भी, मैंने कहानी बताया था आपको, वाइन शॉप में उन लोग गए, वहाँ देखे कि पता लगाया, फिर स्टेशन गए, फिर बस स्टैंड गए, और जहाँ जहाँ लोग एकत्रित होते हैं वहाँ वहाँ जा करके उन्हें पता लगाया कि कैसे, तो वैसे गुप्तचर भी हो पता करते। तो शंकर जी पार्वती जी भेद फसल के वहाँ गए और बैठे, उन्हें कहा मैंने तो बंद करके रखा है उनको, क्या बात करते हो, मेरे से बड़ा भगवान तो कोई है ही नहीं है, इतना बड़ा उन्हें मैंने गढ़ों को बंद कर दिया, मृत्यु को मैंने अपने हाथ में ले लिया। तो उस दिन से फिर क्या हुआ कि शंकर जी ने कहा, और बैठक हुई देवताओं की, उन्होंने कहा कि यार ऐसा करो, अब तो ना अब इनको जो है स्वर्ग ले जाना बड़ा मुश्किल है, मानव जो है बहुत चालाक हो गया, मतलब चालाक हो गया है, और वो हमारे गढ़ों को ही बंद करने लगे हैं, तो अब ऐसा करो इनका जो है ना चुपके से प्राण हर लो, इनका चुपके से प्राण निकाल लो, न रहेगी बात, बजे की बात, इनकी बॉडी को ही पड़े रहने दो। तो डेड बॉडी हो गई, और वो प्राण को निकल के ले गए, और वहाँ पर उस दिन से फिर वो कलयुग का स्थान हो गया, और उस दिन से फिर जो है ना, और वाइन भी उसी दिन से निर्माण होता है। क्या होता है कि वो वाइन का निर्माण क्या हुआ कि महुआ एक फूल होता है, महुआ जो कभी नष्ट नहीं होता, एक ही फूल दुनिया में ऐसा है जो महुआ की फूल है, वो कभी नष्ट नहीं होता, उसको हम लोग क्या करते हैं, इसलिए उस फूल को हम लोग मानते भी हैं, उसको चढ़ाते भी अपने देवता के ऊपर में।
वो एक ही फूल है जो कभी नष्ट नहीं होता, और उस फूल से वाइन भी बनता है। तो वो क्या हुआ था कि वहाँ उस पेड़ के अंदर बहुत सारा गड्ढा था, मामा बहुत बड़ा गड्ढा होता है उस पेड़ के अंदर, महुआ के पेड़ के अंदर बहुत बड़ा गड्ढा होता है। उस महुआ का जो फूल है वो गिर गिर के वो वहाँ पर पसीज गया, और पसीज के वो वहाँ पर वाइन बन गया। तो वाइन बन के वो पक्षी जो है, ये देखिए सब ये गड्ढा है, इसके अंदर पक्षी बैठे हुए हैं, और पक्षी बैठ करके सब खा पी रहे हैं और नशे में हैं। और यहाँ शंकर जी आ जाते हैं, यहाँ शंकर पार्वती जी आए, उन्होंने कहा देख सब नशे में क्या हो रहा भाई, खूब हल्ला हो रहा है। बोले मैं तो पक्षियों का राजा हूँ, मैंने उनको बंद कर दिया है, और तुम क्या बात करते हो। तो शंकर जी भी आए, शंकर जी का वो तो धतूरा खाने वाले और वाइन पीने वाले, शंकर जी तुम भी पियो, उन्होंने पिया, दोस्ती किया। और तब से ये पक्षी कहानी इतना फेमस है हमारे यहाँ कि भैया ये कठफड़वा से डरना है, और ये तो आदमी को ही अंदर कर देता है। तो जब फिर पक्षी की कहानी, और भी मैं बताने वाला था आपको कि हम लोग तीन चीज़ को मानते हैं। एक पेड़ जो हमारे जात का होता है, ट्राइबल होता है, वो गोत्र होता है। एक मामा का जैसे व्याम है, इसका गोत्र है, और ये जैसे ये मेरी बहन है लगती है, मतलब गोत्र से हम लोग पहचान जाते हैं। 750 गोत्र होता है, सेवन मतलब 750 में जीवन के दिनों के हिसाब से होता है, सात मतलब 7 दिन के अंदर पैदा हुआ मनुष्य या जीव जंतु जो भी है 7 दिन के अंदर पैदा होता है, सेवन, और 7 दिन उसी के नाम से बना हुआ है। और 5 मतलब होता है 5 तत्व हमारे शरीर के अंदर, 5 तत्व से हम बने हैं। और 0 का मतलब होता है इस पृथ्वी में आप आए हैं, सबसे पहले जब आप इस दुनिया में आए हैं तो अपनी माँ के पेट के अंदर 0 के रूप में आए हैं, और 750 हमारा भगवान, हमारा देवता। तो 7 दिन के अंदर वे पैदा हुआ है, 7 तरह के 750 होता है, और 750 गोत्र होते हैं हमारे। तो 750 गोत्र के अंदर 750 पेड़, 750 पशु, 750 तरह के जीव जंतु, उसको नहीं मारना है। जैसे मैं मान लो नाग की पूजा करता हूँ, मैं नाग को नहीं मारूँगा, और आम की पूजा करता हूँ, आम मेरा गोत्र का है। तो जैसे तिकाम है हमारी, जैसे पत्नी है उसके गोत्र का जो पेड़ है वो इमली है, इमली को वो नहीं काटेगी, आम को मैं नहीं काटूंगा, उसकी वो रक्षा करेगी उसको। तो ऐसे गोत्र सिस्टम जो है एक दूसरे का करते हैं, एक दूसरे को बचा के रखते हैं, जिससे पर्यावरण का भी संभाल के रखें, वो पर्यावरण ही बचा रहा है, उसको हम काटे नहीं वृक्षों को। तो इसलिए कि नहीं अंधाधुंध हम वृक्षों को काट दें, ऐसे नहीं, हम उसको देख लेते हैं कि किस कौन सा वृक्ष हमारा देवता है, और कौन सा हमारा गोत्र है, कौन सा नाथ है। तो इस तरह से हम लोगों को पृथ्वी की रक्षा करते हैं। और चित्र तो वो कहानी मैंने बताया था आपको कि जो चित्र है वो अब कागज़ में उतर गए हैं, कागज़ से वो कैनवास पे आ गए हैं, कैनवास से वो किताब में आ गए हैं, किताब से वो गाड़ी में चल गए हैं, गाड़ी से फिर रेलगाड़ी में आ गए, रेलगाड़ी से हवाई जहाज़ में आ गए, हवाई जहाज़ से उठकर लंदन ही पहुँच गए हैं, और लंदन में हम लंदन जंगल बुक बन गया है। तो कहानी जो है भज्जू साहब, अब लंदन जंगल बुक बन गया है तो लंदन में बहुत फेमस हुआ। अब भज्जू हमारा जो छोटा भाई है वो आया था लंदन जंगल बुक के, बहुत बड़ा किताब है, फेमस हुआ है। तो छोटा भाई अब आया, वो वहाँ से गांव से आया, जंगल जी के यहाँ काम किया, मेरे यहाँ भी काम किया, उन्हें सीखा भाई पेंटिंग करो यार, गड्ढा वड्ढा खोदने में क्या रखा, कितने दिन तक गड्ढा खोदते रहोगे आप, कितनी बिल्डिंग बनाते रहोगे, बहुत सारी बिल्डिंग बनाया, अब कुछ काम करो, पेंटिंग करो। दुर्गा भाई भी करती है पेंटिंग, मैं भी करता हूँ, मेरी पत्नी भी करती है, मेरे बच्चे भी करते हैं, तुम भी पेंटिंग करो। वो आया हड़बड़ा के काम किया, अब वो उसको पसंद आ गई। जैसे अभी एक मैडम आई थी, उनका पेंटिंग देख लो, बहुत पेंटिंग बहुत, आई लाइक दिस पेंटिंग, हो आई लाइक दिस पेंटिंग, ले लो मैडम पेंटिंग, ले लो। अरे इसके पैसे देने लगी, पैसे ले लो, पैसे, नहीं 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 मैं पैसे नहीं ले लूँगा मैडम, कोई देखें क्या बोलेंगे, हम पैसे नहीं लेते, हम तो अनाज लेते हैं, खाने के लिए कुछ दे दो हमें, और जो काम गाना सुना, गाना सुना दो आप। तो जब हमें मालूम चला कि भारत भवन जब बना, तब मालूम चला कि हमें इस पेंटिंग का कीमत भी मिलता है, इसको पेंटिंग लोग खरीदते भी हैं और बनवाते भी हैं और वो काम करते हैं। तो सारे लोगों ने फिर पेंटिंग स्टार्ट किया। तो जब भज्जू भाई को किसी लंदन की मैडम ने पसंद कर लिया, उन्हें कहा कि यार ये आर्टिस्ट बहुत अच्छा है और गाँव का रहने वाला है, चलो इसको ले जाते हैं लंदन, और लंदन में इसे काम करवाएंगे। जैसे जनगढ़ जी जापान गए थे, जापान में वो ख़त्म हो गए वहाँ, और वो हसेगावा जी थे, उन्होंने 6 महीने तक वहाँ काम करवाया, कि उन्होंने वहाँ पर एक टापू खरीद कर रखा है, टापू को वो पूरा टूरिस्ट डिपार्टमेंट बना रहे थे, जनगढ़ जी वहाँ गए थे, वहीं उनकी डेथ हो गई और वो यहाँ पर नहीं आ सके, पर हम लोगों ने डेड बॉडी उनको लेके आ गए थे यहाँ पर। जब से ये पेंटिंग आगे आई है तो उसका रीजन जनगढ़ सिंह श्याम भी है, जनगढ़ सिंह श्याम, डॉक्टर वेरियर एलविन, जो इन चीज़ों को आगे लाए। तो अब जब भज्जू गए वहाँ, तो भज्जू ने देखा कि वहाँ तो सब लंदन के अंदर नीचे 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 चल रहे हैं, जैसे मेट्रो आपके यहाँ, ये हमारे सामने मेट्रो आया, आपके सामने मेट्रो आया,
उससे पहले सोच नहीं सकते थे कि मेट्रो आएगा, मेट्रो नीचे चलेगा, फिर ऊपर चलेगा, फिर नीचे चलेगा। ये भज्जू श्याम, हाँ ये भज्जू श्याम, तो ये इनको ले गए। तो उन्होंने कहा, उन्होंने चित्र बनाओ भाई इसके बारे में। अब वो चले तो बोले वो हवाई जहाज में पहले बस बनाया उनने, फिर रेडुआ बनाया उन्होंने, रेडुआ बनाया, रेडुआ को रोते हुए सुन रहा, एक हाथ से इधर से कान सुन रहा इधर से, और इधर से रो रहा है, इधर से गाना सुन रहा है, इधर से रो रहा है। बोले यार मेरे को पता नहीं क्या करेंगे, लंदन में जा करके मार डालेंगे, जिंदा रखेंगे। जैसे जनगढ़ जी, जनगढ़ जी जब आए यहाँ पर 1980 में, तो सुभाष जी ने बताया कि वो 10 लोग आए थे, एक एक करके कूद कूद के सब भाग गए, धीरे धीरे करके जब जीप वाले देखा कि कहाँ गए सब, सब भाग गए। तो क्यों भाग गए? नहीं, वो आगे बांध बनने वाला है, बांध में जो नींव डाला है उसमें हमको बलि करके चढ़ाने वाले हैं, तो इसलिए सब भाग गए कि भाई बलि करके आदिवासी को चढ़ाएंगे वहां पर, वो सब भाग गए। तो जनगण क्यों नहीं भागा? जनगण के पीछे वही रीजन कि वो अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था, अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था, उसको कमा के खाना खिलाना चाहता था। और क्या था कि वो जब जनगण भैंस चराने जाता था तो वहां से वो दूध लेके आती थी दूसरे गांव से और बेचने जाती थी, तो जनगण गाना गाता था और बांसुरी बजाता था, और बांसुरी के धुन से अब वो वही कहानी जो मछली जहाँ रहती है, मछली जहाँ रहती है वहाँ जनगढ़ जाता था, इसे मिलती थी कहानी जनगढ़ की। तो वो गया वहाँ पर उस नाले के अंदर, नदी के अंदर गया, वहाँ मिट्टी मिली, मिट्टी कौन सी, जो केकड़ा निकाला। अब केकड़ा भी हमारे चित्र के अंदर में है, केकड़ा जो है आप मिट्टी छानेंगे तो आपको मिट्टी एक कंकड़ नहीं मिलेगा, जो केकड़ा मिट्टी निकालता है उस बिल के अंदर से, जो केकड़ा मिट्टी निकालता है उसमें से एक मिट्टी नहीं मिलेगी आपको, और मिट्टी वो निकली जो मतलब फटेगी नहीं। उसने वहाँ से निकाला, वो गणेश जी बना रहा है, और गणेश जी बना के वहाँ धूप में रख दिया, गणेश जी ऐसे बैठे हैं, और वहाँ से निकल रही उसकी पत्नी, मतलब नंगे जिसको चाहता था वो जनगढ़ सिंह श्याम, उसने गणेश जी के सामने बांसुरी बजाना शुरू किया, बांसुरी बजाया, बांसुरी इतना अच्छा बजाया, इतना बजाया कि वो देखने के लिए आ गई, बांसुरी कहाँ से बज रहा है, तो जनगढ़ जी वहाँ बैठे हैं, गणपति जी बनी हुई है मिट्टी की, और आप आपकी बहन है ना जनगढ़, इनकी बहन, इनकी बहन ननकुशिया बाई, इनकी बड़ी बहन, वो भी आर्टिस्ट है अभी। तो ऐसे उन्होंने शादी किया, और शादी करके घर में रखा, तो माँ बाप ने मना कर दिया कि हम नहीं रखेंगे, इसको कौन खिलाएगा, क्या उनको करेगा, हाँ पेंटिंग बात हो, तो उन्होंने मना कर दिया, उसको मना कर दिया। तो फिर वो फिर पेंटिंग बनाने के लिए आए, उसके कारण आए वो, और गाड़ी से नहीं कूदे थे वो, यहाँ तक आ गए भोपाल तक कि मैं मर जाऊं चाहे, लेकिन मैं जाऊंगा वहां पेंटिंग बनाऊंगा, मेरी पेंटिंग परेशानी की वजह से आया, और पेंटिंग उन्होंने बनाया। और जब यहां भी आया तो यहां भी उनको बहुत परेशानी हुई, दिल्ली में आया था, हाँ दिल्ली में आया तो परेशानी हुई, भोपाल में आया तो भी परेशानी हुई जी। हाँ मैडम कहानी में बता दे ना, ये मछली जो कहानी है, हाँ महुआ की कहानी है, ये वाली कहानी बताइए। ये मैं अभी लाए हूँ महुआ की कहानी, कैनवास में हवा है, जो ये महुआ के फूल के दारू बनाते हैं, तो फूल के दारू बनाते हैं, रोखर फल के गुल्ली होती है ना, नाव फल के गुल्ली, तेखर तेल निकलते हैं, तेल निकलते हैं, तेल भी ऊंच करते हैं। तो ये जो महुआ फूल के दारू बनाते हैं, किस तरह से बनाते हैं फूल के दारू, मतलब मिट्टी के बर्तन होती है, मिट्टी के बर्तन, तो मिट्टी के बर्तन से गाँव में दारू बनाते हैं, और लकड़ी से के इतना बड़े चूल्हा रहते हैं, उसके बाद फिर आगी से वो चढ़ाते हैं, बड़े तबला और मिट्टी के बर्तन और ये सब करके और दारू बनाते हैं। तो दारू निकलते हैं, उसके बाद फिर थोड़ा सा एक किसी की तबीयत ख़राब होती है तो थोड़ा दवाई के रूप में दवाई बना के और देते हैं उसको। तो हाँ, तो वो थोड़ा सा लेते हैं दवा के रूप में, तब मीठा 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 बोलते हैं थोड़ा धीरे धीरे, हाँ थोड़ा लेने से, उसके बाद जो रहा है तब थोड़ा और ज़्यादा लेते हैं, तो वो सुआ तोता की तरह हो जाते हैं, मीठा मीठा ज़्यादा बोलते हैं बहुत,
हाँ तो सुगा के तरह बोलते हैं, उसके बाद जो थोड़ा हाँ उसके बाद जो थोड़ा और ज़्यादा लेते हैं पीने के बाद तो शेर के तरह बताते हैं, मतलब दहाड़ते हैं, ज़्यादा नशा लग जाते हैं इसको। और थोड़ा से ज़्यादा लेते हैं तो सुगर के तरह नीचे वो ये बनाए हैं, ये चित्र बनाए हैं अभी ये। ये शेर के तरह है, ये बोतल धरी से या आदमी और शेर की तरह है, और ये दारू उतारते हैं ये वाले, ये सब ये मिट्टी के समान है, उसके घर है, और ये तोता की तरह मतलब दर्शाए हैं, ये सुगा है या तो ये उतारते हैं, ये मंगाते हैं, थोड़ा देना मोला दारू है, इसका हाथी आई के इधर से दारू में। तो ये देते हैं, उसके बाद फिर ये ज़्यादा लेते हैं, फिर सुंगर के तरह लोट पोट हो के ये टैंग मैंग बताते, ज़्यादा बताते हैं इसको। ये कहानी है, मतलब वो शुरुआत है, परंपरा है आदिवासी माँ जो बड़े देव में चढ़ाते हैं, तड़पते हैं तो पूजा करते हैं, नवा खाते हैं तो भी पूजा करते हैं, इस तरह से मतलब शुरुआत ये परंपरा आई से। अरे चित्र अभी कैनवास में उतारे हैं देवी देवतन के बारे में सब। जैसे जब शुरू में आपने शुरू किया ना, तो 15 दिन महीना भर लग जाते हैं उसमें बनाने में, टाइम लगता है उसमें। नहीं मैं ही बनाए हैं वाला तो, हाँ अलग अलग मतलब थोड़ा थोड़ा कर करके धीरे धीरे करके बनाते हैं, तो टाइम लगता है उसमें। ये कहा जाए तो जनगढ़ स्वर्गीय जनगढ़ सिंह जी की कला, जो जिस सीखा हुआ कलाकार हैं, वो हर कलाकारों का एक पहचान है, जो पहले क्या करते हैं, पहले बेस बनाते हैं, तो उसमें बेस बनाने के बाद जो है तो अपना अपना एक पहचान के लिए एक डिजाइन, जो हम कपड़ा पहनते हैं उस तरीके से उसको फिर पूरा ढकते हैं डिजाइन में, तो उसके आधार से लोगों को पहचान जानते हैं। जैसे ये जो पेंटिंग है आनंद जी श्याम का है, तो इसको हम कहीं भी रहे ये पेंटिंग हम पहचान लेंगे कि इनका जो है ये बेस जो है इसको हम पोत लेंगे पहले, उसके बाद जो ऊपर जो टचिंग करते हैं, जो भरते हैं, यही इनका पहचान है। हर कलाकारों का अलग अलग पहचान है। मेरा ये पहचान है, मेरा ये मोर पंख का पहचान है, और ये दुर्गा की ये पहचान है, और इस पेंटिंग में भी दुर्गा की कुछ एक कहानी है, एक कहावत है, अगर सुनना चाहें तो। सुरेश ध्रुवे, एक मिनट, सुरेश वो डॉट डॉट देते हैं, जैसे सुरेश ध्रुवे वो बनाते हैं स्टेयर केस, वो कहते कि मैं आई फील एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू जनगर द आर्टिस्ट बिफोर मी और माय एंसेस्टर्स, तो वो बनाते हैं स्टेयर केस। और मोहन सिंह श्याम जैसे मेज से भरते हैं, हर एक पेंटिंग अलग अलग। दुर्गा बाई का किससे भरते हैं? ये मेरा वो जो है ये डॉट डॉट है, और ये जो धान के जो दाना होती है ना, धान चावल, उसके पहचान है डॉट डॉट, और ये बीच में ये जो बीच में वो बनाए हैं ना, वो नांगमोरी के पहचान है, नांगमोरी जो गहना पहनते हैं उसके, हाँ। और ये पेंटिंग में मौसम के बारे में बनाए हूँ, इसमें हवा साल के बारे में, साल में जो कितना बार मतलब मौसम बदलते हैं, चार महीना में, तो चार गरम, चार लरम, चार जड़फरी, तो ये जो है गर्मी के बारे में है, और ये बारिश के बारे में है, चार महीना मतलब मौसम बदलता है, और ये जो है ठंडा लगता है जड़फरी, तो उसके बारे में साल, तो चार लरम, चार गरम, चार जड़फरी, एक मिर्गा के एक खुरी और अलग अलग चरी, मतलब चार महीना में अलग अलग चरी, मतलब ये पक्षी जो बैठा रहे हूँ जीवन, तो ये महीनन के बारे में बैठा रहे, मतलब अपने खुद मतलब अलग अलग चरी, अलग अलग मौसम बदलता है, मौसम के बारे में एक साल में कितना बार, उसके बारे में बनाए हूँ।
एक कहानी में वो गाना है जो कहानी में एक गाना है कि पूरे संसार पानी ला नांग देव रोक लेता है, तो दसमोतिन कनिया के गाना है वो गाना गाने लायक था। मतलब वह तो कहानी लंबा है। एक दस पांच भाई और एक बहन रहता है, तो ओखर नाम रहता है दसमोतिन कनिया, और ओखर माँ बाप नहीं रहा है, गुजर जाते हैं। तो पांचों भाई ल सौंप के चले जाते हैं कि ये दसमोतिन कनिया ल तुम अच्छा से रखो, नंदी नाला में झ जान दे हो ऐसी कहा। तो जो रहता ओखर पांच भौजाई रहता है दसमोतिन कनिया के, और वो उस पांच भाई के तेन वो चले जाते हैं लाद बनी, जब ने कमाने चले जाते हैं बाहर, अपन गांव ले बाहर चले जाते हैं। तो वह जो रहे तो ओकर भौजाई जो रहें तो वो कहते हैं एला हम एला झ जान दे हो घर ले, और पूरे मतलब नहवाना दहवाना घरे में एक हर का पानी लान हो और नहवा हो इसका। ओकर भाई चताई के चले जाता है। उसके बाद जो रहे तो वो जो कुछ दिन दो दिन तीन दिन ऐसे नहवाते हैं, उसके बाद ओकर भाभी जो रहें तो कहते हैं कि नहीं हम रोज़ रोज़ ऐसे नहीं करते पानी नान नान, हम नहीं नहवान, ये खुद जा ही कुआ में इसका हाथ जो रहा है। तो वह कुआ में भेजा देते हैं उसको, कुआ में जाए के जो रहा है तो वह कुआ में जाते हैं अपने घैला धर के, सोने के घैला सोने के गुंडरी रहता है उसके दसमोतिन कनिया के। तो वह जाते हैं तो वह जाए के ओखर भाभी जो रहा है तो थोड़ा सा पानी झीकते समय वह खिसल जाते हैं, तो दसमोतिन कनिया कुआ में नमर जाते हैं, उसको डाल देते हैं, डाल उसके देते हैं उसके भाव जाए। अगर जो नहीं समझते हो तो थोड़ा रोशनी से मदद ले सकते हैं, थोड़ा अगर बात अगर हाँ समझ जाते ठीक है। तो उसके बाद जो रहा है तो घर में आ जाते हैं, उसके बाद जो रहा है तो राई की धनिया छऊन राई की धनिया पक्षी रहता है, वो जो राय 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 अपन वह कुआ व बावली व नंदिया मतलब अपने बच्चन के नाने व मछली खोजता है, चारा खोजल जाता है। तो वो जाता है फिर कुआँ में देखता है तो वहाँ तो दसमोतिन कनिया ला देखता है। ओ हो कथा तुम कहाँ ही है आ गया हो, घर से बाहर तो नहीं जाने नहीं जाए ला कहीं ना, तोर भाई तो कैसे ही है आ गया इसे कहते हैं। तेरे मोर भाभी आई है नान के मोल ढकेल दई नहीं से कहते हैं, मोर मदद करो बोलता है वह। तो उसके बाद जो रहा है तो वह जो रहा है चुट्टी ला धर के राई की धनिया पक्षी अपन पैर में यार चोंच में रख के, यार अपन फिर अपन गोदा में घोंसला में ले आनते हैं वह सेमहर के पेड़ में, सेमर के पेड़ में उखर बच्चा रहता है तहाँ जाए के ले आनता है। उसके बाद जो रहा है तो नानने के बाद तो वही रास्ता ले फिर उखर भाई लाद बनीज जाते हैं तहाँ ले बैला रख के आ जाते हैं घर में, मतलब रास्ता में पर था वह सेमर के रुखुआ। तो वही रुखुआ के नीचे ले कहते हैं कि यहाँ आराम कर ले बनाए खा ले भूख लगी से इसी कहा। फिर उन खाना पीना बनाते हैं पानी पीते हैं अरे घरी दोपहर में आराम करते हैं। तो वो गाना गाता है वह मतलब राई की धनिया पक्षी कथा है, तोरखा मैं मछली नान हूँ मोर बच्चिन का मछली नान हूँ और तोरखा लाई फूटे नहीं से कहा, जो बाजार जाता है वह राई की धनिया पक्षी जाता है बाजार। फिर उसके बाद जो रहा है तो वह जाते जाते फिर आए के फिर वह अपन ओ राई की धनिया पक्षी के बच्चन ला फिर वह हुरी आता है कथाएँ कथाएँ हुरे हुरे राई गदनिया के पक बच्चा, तोरे का नानी मछरी मोरे का नानी लाई फूटे ना ऐसे कहा। तोला जो रहा है तो सटिया था उस राई गदनी के बच्चे ना, इतना मरा है तो उखर आंसू रोते जाता है और उखर गाना गाता है। फिर वह आंसू रहा है तो वह उखर भाई नीचे आराम करते हैं तहाँ फिर भी छाती में उखर आंसू गिर जाता है दसमोतिन कनिया के। तो जो रहा है तो वह कथा है कथा है चाटोरे मोर कौन है पक्षी के आंसू हो ही था तो नुनछुर लगी और मनसुतिया के हो ही तो पंछट ऐसी कथा है तो चाटिन तो वह कथा है नहीं पंछट लगता है इस कहा कथा है नहीं देखो कोई हो ही या कोई हो ही क्या। तब देखिन तो एक ओखर एक कनवास रहा है भाई तेन देखिस तो कथा है नहीं वाई है कोई आदमी है ऊपर आदमी है इस कहा। तो फिर राई की धनिया आ जाता है कथा है वह उसको उतारो नहीं तो बंदूक बंदूक में टिप दे बो ऐसे कहा। फिर ओला फिर कहते हैं ओला उतार देता है पर पंख में उतार के उतारने के बाद जो रहा है तो कहते हैं कैसे मार हमार बहनी लनानी हंसी है इस कहा। फिर उसको बोलते हैं कहते हैं फिर खुद बताते हैं दस मोतिन करिए ये तो खुद मदद करी से मैं तो कुआ में ढकेल दे रहा हूँ मोर भाभी
फिर ये खुदे मदद करी से मौला नानी से ही अपन बचाई से इसका हाथ फिर जो बताते हैं तब फिर ओला एक किलो मछली देते हैं राई गिदनिया पक्षी को, उसके बाद जो रहा है तो वो घर ले जाते हैं। घर ले जाने के बाद कुछ दिन रखते हैं और उसके बाद वो घर में छोड़ के अपन पत्नी ला फिर समझाई कि कहते हैं कि अच्छा से रखना, बाहर मत जाने देना इसी का हाथ। फिर वहाँ फिर चले जाते हैं लाद मनी जी, उसके बाद जो रहे थे एक दिन दो दिन अच्छा रखते हैं, उसके बाद नंदी भेजा देते हैं ओला दस मोतीन कनिया ला ओकर भाभी। फिर जाते हैं तो कहते हैं मूड़ ला धोते है वाह ओखर मूड़ रहते हैं सोने के बाल, मतलब धोते धोते एक बाल उखड़ जाता है तो कहते हैं बाल ला मैं कहाँ फेंकूँ कहाँ रखूँ इसका हाथ। पर वह जो रहा है तो महलाइन पान के दोना सीलते हैं और फिर वह दोना मल बाल ला बहवा देता है नंदी में। बहवाने के बाद जो रहा था एक दौड़िया सांप रहता है नांगदेव, नोड़िया सांप कथा है कि ये हे कथा या बाल इतना अच्छा है तो ये लड़की कितना अच्छा हुई है इसका हाथ जो रहा है तो बड़े नांग देव राजा ला जाए के वो दे देता है। तो कथा कैसे करी जाए मामा कथा है तो पूरे संसार के पानी लटवाए दे तब जाए के तोर ली घना आई है इस रानी बना ले इसका हाथ। फिर उसको बोलता है तो पूरे संसार के पानी लटवाए देता है वह नांगदेव, तो वह जहाँ भी रहता है ओखर भाई जो रहता है तेन सब जानकारी हो जाता है कि हमार भाई ला बहनी ला मतलब नंदी भेजा दे से हमार जो रहा है हमार पत्री बहुत गड़बड़ करी ने कहा था जान जाते हैं। तो पूरे घर में पानी रथ है तालाब नंदिया सब हटाए जाते हैं। फिर उसके बाद जो रहा है तोला भेजा देते हैं आए के फिर कथे हैं ओखर गांव भर के जाते हैं पहली ओखर घैला लधर के तो भी यहाँ गाना गाते हैं कथे ढीलो ढीलो डोरी पानी ला ढीलो आई से दस मोतीन कनिया ऐसे कथा है। तो इन घरिए फिर कथा है कि फिर वह डोड़िया बताते नांग राजा ला कथा है नहीं आया है मामा तोर दस मोतीन कनिया दूसर गांव के ओखर भाभी ला सिंगार के भेजाई नहीं से कहा बोलता है। फिर पूरे गांव भर के इसने हार जाता है फिर जाए के फिर खिसी आ जाते हैं तब फिर जात के फिर वह दस मोतीन कनिया ला फिर सिंगार के और बैठार के फिर ओखर सोने के घैला ला पकड़ बहवाई के और गुंडरी ला धराए के फिर तैयार करके वह विदा करते हैं बहनी हरी ला फिर नांगदेव के नाने। पूरे संसार डूब जाए एक जन के पीछे ऐसे कहा फिर उन सोच के फिर तैयार करके फिर विदा करते हैं। तेन घरी है कथा है फिर जाए के घोड़े के पहुँचा तो गुटवा पहुँच गए डोड़ी ढीलो ढीलो डोड़ी पानी लाई से दस मोतीन कनिया इस कथा है। तेन घरी है फिर पूरे फिर बताते हैं कि आई गई से दस मोतीन कनिया मामा जी वह ढील दो पानी लगा हाथ फिर पूरे संसार के पानी ला फिर वह ढील देता है। इतना बड़ कहानी है दस मोतीन कनिया की कहानी है। जामर जोड़ी बनाए के रखी से कह के राजा राजा रानी मतलब दस मोतीन कनिया ला रानी बना लेता है। रानी बनाए के फिर हुन अच्छा राजा रानी बन जाता है। उसके बाद ये संसार फिर पूरा पानी फिर ढील देता है बाद पत्ता लोक मा ले जाता है वाला ये कहानी है। So this is the world from where the narratives, paintings come. आँखने के लिए आपको कैसा लगता है कि जो कहानियाँ आप आँखती हैं वो आप बताती भी हैं या सिर्फ आँखती हैं या जो कहानी जैसे कुछ कहानियाँ हैं ऐसा है कि वो आप सुनाते हैं लेकिन उसको कभी आपने आका नहीं पेंट नहीं किया मतलब कैसे आपको हाँ आँखने वाली ऐसा कुछ डिविजन है कि नहीं मतलब ऐसा कुछ इसमें जो कहानी जानता है उसके लिए हर पेंटिंग में वो डालते जा रहा है एक भी ऐसी कहानी नहीं छोड़ा कि वरना छोड़ने वाला भी नहीं है। ये कहानी पेंटिंग में मिलते जुलते जो अगर जिसको बनता है कहानी वो डाले गए तो कहानी में डालने वाला और कहानी या नहीं बताने वाला कहानी नहीं है ये पेंटिंग में भी है और बताने में भी है। जी जी
उस समय कहानी तो नहीं है, वो उसमें ढिगना और कुछ लोग अगर कलाकार हैं तो कुछ जानवर पक्षी जरूर बनाते थे, मिट्टी के कलर में, ये फूल के कलर में, और ब्रश जो है तो परसा के जड़ से बनाते हैं, कुचर के पत्थर से उससे, और कपड़ा लपेट के। उस समय ये डिजाइन विजाइन जो अभी डालते हैं, ये जो हम कहा जाए तो ये पेंटिंग और कैनवास के जो उत्पत्ति है हमारा स्वर्गीय जनगढ़ सिंह श्याम। नहीं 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 नहीं, वो मैंने पिथौरा पेंटिंग है जो भीलिस्तान इलाके में, भीलवाड़ा इलाके में, राजस्थान गुजरात और मध्य प्रदेश का जो पश्चिमी क्षेत्र है ना, वहाँ पर वो पिथौरा पेंटिंग होता है। वो पूरा जीवन गाथा बनाते हैं, भील पेंटिंग दिखा ना, ये भील पेंटिंग, तो वो ऐसा भील पेंटिंग। और हमारे जो गोंड है, गोंड में भी होता है ऐसा, पर वो क्या करते हैं, वो जीवन गाथा जो है वो मृत्यु के समय उसका वो बनाते हैं चित्र। अपने यहाँ ऐसा होता है कि हम लोग जब मृत्यु होता है तो उसको उसका चित्र बनाते हैं, मनुष्य का चित्र बनाते हैं, उसको खाना भी खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, सब कुछ देते हैं। और लेकिन वो कुछ इलाके में ऐसा, गोंड कम्युनिटी में ऐसा होता है कि वो लकड़ी के अंदर बनाते हैं, लकड़ी के अंदर बनाते हैं, और लकड़ी पर महिला, जो महिला या पुरुष खत्म हो जाता है उसका चित्रण करते हैं, और उसको घोड़े पर बिठा करके वो स्वर्ग की तरफ ले जाते हैं उसको। और उसका जैसे मरण संस्कार होता है, तो मरण संस्कार में हम लोग 13वें दिन जो है, या 9वें दिन, 10वें दिन, 13वें दिन हम लोग खुशियाँ मनाते हैं। और खुशियाँ मना करके इसलिए करते हैं क्योंकि वो उसका दूसरा अवतार हो गया। तो ये जो कहानी जो प्रधान लोग गाते हैं, बनाते, सिखाते हैं, उस कहानी को मैंने बताया कि वो साहित्यकार जो है उसको अपने साहित्य में लेने लगे, उसको अपने इसमें थोड़ा सा बदलाव हुआ है 25-30 सालों के अंदर में, कि साहित्यकार ने उसको अपने ढंग से देखा, वैज्ञानिकों ने अपने ढंग से देखा। अब चूँकि हम लोग भी थोड़ा सा अब कलर बनाना बंद कर दिए, गाँव में जाना कलर बनाना, कुछ आर्टिस्ट मुझसे कह रहे थे कि इतने बारीक ब्रश होते हैं और अब बहुत आसान हो गया है सब बनाना, कलर्स भी हमको रेडीमेड मिल जाती है और ब्रश, तो इसीलिए बहुत खूबसूरती से आप कहानियाँ बनाने लगे। पहले शुरू में नेचुरल कलर्स बनाने में भी, और फिर वो जो प्रक्रिया थी वो बिल्कुल अलग थी, पर इसके कारण ना, न्यू टेक्नोलॉजी के कारण बनाने का वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया, ऐसे कह रहे थे कुछ आर्टिस्ट। अल्टर्ड वर्जन्स, मतलब इनको बहुत पॉलिश करके, अब तो खैर शक्ल ही बदल गई है खुदाओं की जी। तो अब आपका जो आप बना रहे हैं आजकल कहानियाँ वगैरह, वो इसका मतलब है अब आप जो हम जैसे लोगों के साथ मिल मुल के जो हमारी कहानियाँ, उनको आप अब मेल ले लिए जी। नहीं मैडम, बड़ा देव, हाँ पार्वती और शिव, तो पार्वती तो दूसरी माँ है, पहली माँ तो मतलब वो काली है जो शक्ति है, और दूसरी माँ जो पार्वती बड़ा देव। और शिव के जो हमारे इसमें जो है कि शिव तो मतलब एक मनुष्य तन में है ना, मतलब आकार में है, तो आकार में है, उससे भी एक देव है बड़ा देव जो निराकार है। तो वो हमारा जो बड़ा देव है, सल्ले गागरा जिसको बोलते हैं, वो माँ और बाप के रूप में है। तो बड़ा देव और बड़ी माता खेरदाई ऐसे, तो वो निराकार है, उसका आकार कोई नहीं है, पर उसको आकार भी लोगों ने देने की कोशिश किया कि भैया बड़ा देव बनाओ आप। तो बड़ा देव जो है जनगढ़ जी को बोला कि बड़ा देव बनाओ, तो बड़ा देव उन्होंने बाना के रूप में बना दिया मैडम। बाना जो है एक यंत्र है जो प्राकृतिक चीज़ों से बनाते हैं, वो बाना का चित्र आपके पास है क्या? होगा इनके पास, वो बाना का चित्र भी हमने बनाया है और मैंने भी बनाया है वो। तो अब आपने एक ही चीज़ देखा होगा मैडम, त्रिशूल,
आपने त्रिशूल देखा है? चरशूल देखा क्या? नहीं देखा। चरशूल, पंचशूल, षटशूल, अष्टशूल, नवशूल, दसशूल, ग्यारहशूल, बारहशूल। तो हमारे 12 तरह के शूल होते हैं, एक से लेकर के एक बाना, दुई बाना, तीन बाना, चार बाना, छः बाना, सात बाना, आठ बाना, नौ बाना, दस बाना, ग्यारह बाना, बारह बाना और बड़ा देव बाना। तो बड़ा देव जो है निराकार है, उसने शंकर जी का वास होता है हमारे बाना पे। शंकर जी ने हमको, बड़ा देव ने हमको एक बाना दिया और बाना को कहा कि इस वाद्र यंत्र को बजाना, जब जब इस साजा के वृक्ष के नीचे, वो वृक्ष हमने बनाया, वृक्ष हमने बनाए, इस साजा के वृक्ष के नीचे जब जब इस बाना बजेगा तब तब बड़ा देव वहाँ प्रकट होगा और आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे। और वो बड़ा देव जो है वो इनके ऊपर आएगा या फिर इनके ऊपर आएगा, और जितने भी देवी देवता जिसको आप बुलाना चाहते हैं वो उस किसी न किसी रूप में आते हैं। वो जो वैद है एक्चुअली गोंड ट्राइब्स के, तो वहाँ हम लोग गए थे। हाँ नहीं, बैगा जो पंजगांव में रहते हैं उनके पास हम लोग जब गए थे तो उन लोग जैसे कहानी सुना रहे थे, बड़ा देव के बारे में बता रहे थे। तो हमारे जो कांटेक्ट पर्सन थे वो, उसने कहा नहीं नहीं, असल में ये जो धरती है इस, ये ब्रह्मा ने बनाया, ब्रह्मा ने सृष्टि किया। तो कन्फ्रंटेशन हुआ ना, तो उन्होंने ऐसे उनको देखा। तो फिर मैं बोलने लगी नहीं, इन ये जो कहानी है इनका जो विश्वास है वो बड़ा देव ने बनाया। तो फिर पंजगांव के वैगानों मेरे को ऐसे किए कि बोलने दो, सब अलग अलग, यू नो, सब आप वो जो यू नो द एक जो थोपने की जो आदत है डोमिनेंट कल्चर की, जो अपने भगवानों को थोपते हैं दूसरे, यही एक प्रॉब्लम है। नहीं, ब्रह्मा ने बनाया और उस पर कोशिश कर रहे थे, इसीलिए ना ऑल दीज गॉड्स एंड गॉडेसेस दे कम इनटू देयर नैरेटिव्स एंड पेंटिंग्स। तो ये बात उन्होंने बात हुई 79-80 की बात है। तो उस समय जब हम लोग आए तो उन्होंने कहा कि अब हम लोगों को क्या हो कि कम्युनिटी के बारे में नहीं मालूम था। जब हम लोग गांव से आए तो बहुत दूर तक, मानो हम 500 किलोमीटर 1000 किलोमीटर तक दूसरे कम्युनिटी के लोग नहीं रहते थे। तो हम लोग अपनी कम्युनिटी के लोग हमारे साथ में थे। अमूमन हमने इस्लाम धर्म को नहीं जाना, अमूमन हम लोग ईसाई धर्म को नहीं जाना हम लोगों ने, पर हम अपनी देवी देवताओं में मगन थे, अपने जीवन शैली में मगन थे। पर जब यहाँ शहर में आया तो देखा कि यहाँ तो मुस्लिम भी हैं, ईसाई भी हैं और बुद्धिस्ट भी हैं और सारे कम्युनिटी के, पूरी दुनिया के लोग को जाना और पहचाना। तो लोगों ने कहा कि तुम्हारी जीवन शैली कैसी है? तो हमारी जीवन शैली तो हमारे देवी देवताओं में नहीं थे, जैसे मैं ठाकुर देव के बारे में बताया। तो उन्होंने कहा नहीं, आप इसको बनाओ आप। तो सबसे पहले जनगण जी को बोला कि बड़ा देव बनाओ आप। अब उन्होंने बड़ा देव को तो देखा नहीं था कि बड़ा देव है कैसे। अब सामने वाले ने बोल रहा है कि बड़ा देव आप जो मानते हो, जैसे आप मानते हो, जिसको जानते हो, जिसकी पूजा करते हो, जो तुम्हारे लोग हैं, आराध्य लोग हैं, उसकी पूजा करते हो, तो उसको बनाओ। तो अब ने कहा नहीं, अब उसको बनाना है, अब नहीं, अब हमारे जो गांव है उसमें गांव का एक रेखा है, वो एक रेखा है वो जो नहीं जानते लोग बाग, लेकिन आजकल वो नेट में दिखता है कि ये अब भोपाल लग गया और वो लग गया, लेकिन वहाँ के लोग पहले जानते थे कि हमारी सीमा रेखा है और इस रेखा के अंदर एक सांड पला हुआ है, जो क्या बोलते हैं अंग्रेजी में सांड को, जो बुल छोड़ के रखा है गांव के बुजुर्गों ने, और वो बुल जो है पूरे सीमा के अंदर अपने देवी देवता शक्ति के अंदर रहता है। अगर वो सीमा के अंदर दूसरे गांव का बुल आ गया तो उसे फाइट करेगा, उसे लड़ाई करेगा, और या फिर लोग लड़वा देंगे, जो भैंस चराने वाले होते हैं जो छोड़ के रखा कि भाई अब वो किसी के खेत में जाएगा, खाएगा पिएगा, मैंने बुल फाइट बनाया। तो अब वो दूसरा गांव को भी पाल कर रखा उसने कि उसके सीमा से आएगा तो देखते हैं किसकी जीत होती है, कौन से गांव को। तो वहां बुल फाइट भी हो रहा, वहाँ देवी देवता की लड़ाई भी हो रही, वो और वहाँ नाच गाना भी हो रहा, कर्मा सैला भी गीत गा रहे हैं। तो ऐसा स्टोरी मैडम बनता जाता है। जैसे हम शहर में आ गए तो आपने कहा कि भाई, अब मैं पिछली बार आया था उसमें क्या कहते हैं चिल्ड्रन बुक सोसाइटी में, तो उन्होंने कहा कि थाईलैंड की कहानी है उस पर आप बनाइए। तो थाईलैंड में हमने देखा कि थाईलैंड के जो उनके जो कहानी थे वो अलग टाइप के थे और उनके पहनावा अलग था, लेकिन हमने उसको अपने चित्रों में उतारा और हमने अपना पहनावा उनको पहना दिया, तो उनको बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने मुझे कुछ इनाम भी दिया, मतलब इंडिया में फर्स्ट नंबर दिया कि इलस्ट्रेशन जो बहुत अच्छा है, इलस्ट्रेशन उनका नाम है शायद, तो उन्होंने कहा कि इलस्ट्रेशन बहुत अच्छा है, उसको फर्स्ट डिवीजन मेरे को दिया इनाम के। जी अच्छा, मैं एक चीज़ पूछना चाहता था कि
नहीं आ जाएगी वैसे। ये जो असल में गोंड पेंटिंग है, ये दूसरी पेंटिंग से किस तरह भिन्न है असल में। जैसे कि अगर मैं हूँ, मैं पेंटिंग को बहुत ज़्यादा नहीं जानता, पर कहीं अगर मुझे कहीं एग्जीबिशन में कहीं गोंड पेंटिंग देखने को मिले तो मैं एक बार में या छः बार उसको अगर देख करके किस तरह पहचानूं कि अच्छा ये तो उससे मिलती जुलती या ये वही है। क्योंकि दूसरी जितनी भी पेंटिंग्स आर्ट हैं, जितने भी पेंटिंग्स हैं, सब कुछ ना कुछ स्टोरी तो कहते ही हैं, पर आपकी गोंड पेंटिंग में क्या ऐसा स्पेसिफिकेशन है कि जिससे मैं पहचान सकूं? वो गोंड पेंटिंग में ऐसा कि उसमें सर आपको पेड़ जरूर मिलेगा, पक्षी जरूर मिलेंगे, अच्छा, और जानवर जरूर मिलेंगे। पेड़, पक्षी और जानवर प्रकृति से रिलेटेड, प्रकृति से रिलेटेड होंगे, नदियाँ होंगी, मछली होंगी, अच्छा। मतलब हाँ वो तो सभी ओके ओके ओके। तो जब जैसे जैसे आप काम करते, जैसे मैडम, जैसे हमारी अब मैडम भी यहाँ रहती हैं दिल्ली में, लेकिन वो भी हमारे साथ रहते थे, वो भी गोंड हो गई जी जी, तो उनको अध्ययन हो गया कि उनको पहचान जाती है कि ये सुभाष की पेंटिंग है, दुर्गा की पेंटिंग है, कला की पेंटिंग है जी। उसको 10-15 साल हो गया काम करते करते करते, तो ऐसा जी ऐसा हो गया उनको, अच्छा, तो उनको हम भी पहचान लेते हैं यहाँ पर, इसमें आएगा तो हम पहचान लेंगे कि किसकी पेंटिंग है। हाँ, वो आपने अलग अलग बताया कि इनके डॉट्स इस तरह के होते हैं, उनके डॉट्स इस तरह के, जैसे आपके नाटक में जो शैलियाँ होती है ना, जो बहुत सारे लोग होते हैं उनके काम करने का तरीका अलग होता है, बिल्कुल, तो उस टाइप से। अब आप एक नया चीज़ आप देखेंगे, हम लोग पिछली बार आए थे, हमारा महाभारत अलग है जी। ये जो महाभारत आपका चलता है, उस महाभारत में हमारे महाभारत डिफरेंट है, हमारा रामायण अलग है। हमारे रामायण में लक्ष्मण की शादी होती है जंगल के अंदर में, अच्छा अच्छा, आदिवासियों ने शादी करवा दी उसकी वहाँ तो ये कहानी है। और महाभारत में वास्तविक, एक्चुअली महाभारत तो हमारे युग से निकला है जी, और उस महाभारत में एक्चुअली सही बात है, उस 21 भाई होते हैं, 100 भाई नहीं होते। हम लोग जब शहर में आए तो अच्छा सगी रह के, यार 100 कहाँ से आ गए, हमारे यहाँ तो 21 थे गाँव में, यहाँ 100 कैसे हो गए तो ये और बड़ा अचंभा सा लगता है कि 100 कैसे हो गए जी। रावण तो हमारा गुरु है, रावण तो गुरु है हमारा, और शायद कह दूं तो कुछ बातों का पतकड़ ना बन जाए, इसलिए रावण तो गुरु है, आपको तो सब आप लोगों ने पढ़ा इतिहास, वो तो शुक्राचार्य हैं, वो तो आदिवासियों के गुरु थे। आदिवासी लोग कहते हैं कि हमारा रावण है, ब्राह्मण लोग कहते हैं कि हमारा रावण है, अब वो बीचों में फंसा हुआ बेचारा कि वो मंथन लगा हुआ कि असली रावण कहाँ किसका है तो अब वो कहते हैं कि उसके 10 सिर है, पर वो 10 सिर नहीं है, उसके 10 दोस्त थे। 10 सिर होता है तो कभी कोई आदमी अगर दो सिर वाला बच्चा पैदा हो जाता है तो जिंदा नहीं रहता। वास्तविक हमारी जो प्रकृति चीज़ है, तो उसके 10 दोस्त हुआ करते थे जो 10 एक बात पर रहा करते थे, इसलिए 10 शीर्ष वाला रावण उनको कह दिया कि दशानन, यानी एक आवाज़ पे सब मर मिटने वाले थे, लेकिन एक आवाज़ पे विभीषण जी एक मुंडी गया तो सारे निकल गए। तो इस प्रकार से वो दशाशीष थे, दशानन थे, मतलब 10 बात लोग मिलकर के बात करते थे और चलाते थे, उनकी 10ों की केबल थी एक, तो वो चलता था उस समय। और अभी कुछ कुछ अवशेष मिलते हैं, मैडम ने बताया कि नहा डोर बनाते हैं हमारे गाँव में, तो उसकी पूजा वगैरह करते हैं, मतलब एक कहानी है। फिर कहानी में आ गए, हर चीज़ में कहानी जुड़ी रहती है एक कौआ की कहानी इसलिए पेंटिंग में भी कहानी जुड़ती जाती है, कहानी जुड़ जाती है, हम लोग उस तिलिस्म में घुसते जाते हैं जी। मामा यहाँ तक पहुँचा है जी। अभी तो मैं देख रहा हूँ कि जैसे आप आर्टिफिशियल कलर जो है ये काम में लेते हो अपनी पेंटिंग में, लेकिन जब नेचुरल कलर काम में लेते थे, जब मिट्टी से और प्रकृति से कलर बनाते थे, तो अभी तो ये जो नए कलर से इनके इतने सारे वेरिएशंस मिल जाते हैं आपको, मतलब आपको इतने सारे शेड्स मिल जाते हैं उसके, तो जब आप नेचुरल कलर से बनाते थे तो पेंटिंग में क्या बहुत कम कलर होते थे, ऑलमोस्ट मोनोक्रोमेटिक होती थी, या सिर्फ 2-3 कलर से ही पेंटिंग बनती थी? जैसे मैं देख रहा हूँ कि अभी ऑलमोस्ट सभी तरीके की पेंटिंग में लगभग 6-7-8 अलग अलग शेड्स हैं कलर के, और प्राकृतिक कलर में तो 3-4-5 कलर मैक्सिमम। तो दुर्गा जी अगर इसका जवाब दें तो हाँ, थैंक यू। अभी तो ये बाजार के कलर है, तब ये हर मतलब 7-8-10 कलर रहेगी ना, 12 कलर। पहली कलर नहीं रहा है, पहली तो जो बताए हमें मिट्टी के कलर,
दीवार में आंगन में बनावन चार कलर बस, गोबर और पत्ता सेमी पत्ता के कलर हरा होता रहा है, और या फूल जो कलर फूल के परसा फूल के लाल कलर हुआ है, अगर जो सेमर के फूल के कलर हुआ है गुलाबी, तो इन ला पकाए के हाँ, और फिर वो राम राज मिट्टी जो पीली होती है वो मिट्टी, और चूही माटी सफ़ेद होती है, और काला मिट्टी हिन कलरन से ओरिजिनल कलर आए हिन, सब ज़्यादा कलर नहीं बनत रहा है, बस सेमी कलर और रामराज मिट्टी और चूही माटी सफ़ेद होती है, और काला मिट्टी लाल मिट्टी होती है, धरती से खुदे मतलब कोड़त रहन हम, और जो मिट्टी से अब तो साबुन तेल सब मतलब सिर में लगा, पहले तो मिट्टी से मतलब साबुन का सिर में मिट्टी से धोत रहन ओरिजिनल हूँ हिन सब, मतलब पहली ओरिजिनल हिन सब वह होता रहा है, इन्हीं कलर से दीवार में पेंटिंग बनावत रहन, और ढिगना के काम हिन अलग अलग ढिगना चौकोल ढिगना चौक शादी ब्याह में बनावन चौक के हाँ धरती में, और ऊपर दीवार में बनात रहन तो चौ चरखुट्टा फिर गोल वाले, और उसमें चिड़िया बैठार देन माना रकम के मतलब, और मुखोटा के मतलब बनाए देवत रहन हर मतलब जैन मन में आ जाए अच्छा लगे वो वाले, तो इन्हीं कलर से पहली काम करन। अभी तो ये बाजार के कलर एक कर ली शुरुआत में करे ना वाटर कलर होता रहा है तो वो छूट जाता रहा है थोड़ा सीठ में, तेखर वजह से एक कर ली कलर उज करे हैं अभी बाद में, ये कलर अभी सब कलर बनते हैं ये गोदना जो है ये डिगना गांव में बिल्कुल लगातार चालू है, वही है परंपरा रीति तक अभी, और उसमें केवल दो कलर या तीन कलर मिट्टी के कलर में होता है, और उसमें जो बारगी जो डिजाइन कर करके सुंदरता जो दिखाते हैं वो उसमें नहीं होता, इसलिए कलर में आजकल सफाई में आ गए लोग। अच्छा मुझको एक सवाल पूछना था, तो जैसे आप लोग बता रहे थे कि कहानियाँ कैसे पेंटिंग में आने लगी, और गांव की कहानियाँ या समुदाय की कहानियाँ या बड़ा देव की कहानियाँ, लेकिन फिर जब आप शहर में आने लगे तो क्या शहर ने भी कहानियों में कुछ बदलाव लाने शुरू किए, और शहर से जो आप लोगों का रिश्ता बनना शुरू हुआ? ये तो हम लोग जो पेंटिंग कुछ सोच के बैठते हैं बनाने के लिए, और बनाते बनाते हमारे गांव का रीति रिवाज कुछ ना कुछ तो उस पेंटिंग में आ ही जाता है, हम बहुत कोशिश करते हैं कि हम शहर में आ गए तो शहर की तरह कुछ देखें आए हैं कुछ करें, लेकिन हाँ कुछ अभी हम लोग जो है दुर्गा के 11 किताब हैं, चेन्नई से हैं कुछ, दिल्ली से हैं, और इनको एक फर्स्ट प्राइज भी मिला है उसमें, वो कौन सा किताब लाइट नाइट तो और एक भीमाइना हम लोग दोनों मिलके किए हैं, तो थोड़ा सा लेकिन उसमें भी गांव से मिलते जुलता है क्योंकि गांव के रीति रिवाज उसमें भी मिले ही हुआ है, लेकिन दोनों मिलके हम तो उसके कहानी सुन के हम मतलब पूरे राम जैसे कहानी ओखर, तो ये खर नाव धरे जाए भीमायना, इसी करके हम भीमायना नाव धरे हैं, एक किताब बनाए हैं हम दोनों मिलके हम, तो उसमें ढिगना मत दर्शाए हैं वो कहानी ला, मतलब कहानी तो नहीं है वो, मतलब अम्बेडकर के बारे में हम लोग किताब धरे बनाए ला, तो उसके बारे में मतलब बनाते बनाते रजट होते जाए दुई साल मतलब तीन साल में शुरुआत हो से तैयार हो से, तो हम दोनों मिलके हम अभी ओकर वो जो अक्षर लिखी से रोशनी भी लिखा है उसमें वो अम्बेडकर भीमायना किताब भवतेन में बता दे। तो इसमें सर कुछ ना कुछ हमारा पेंटिंग जो है पेंटिंग में गांव के रीति रिवाज मिलते जुलता है, लेकिन हम हाँ मुझे ये जानना था कि ये जो आप पेड़ लगभग हर पेंटिंग में आपके पेड़ आते हैं, तो अभी आपने जो एक कहानी सुनाई कि ऐसा कुछ है कि जब भी कोई विपता आएगी तो ऐसा एक पेड़ का नाम लिया आपने कि उस पेड़ में बड़ा देव आएंगे और सबको रक्षक, मतलब ये जो पेड़ है वो सिर्फ प्रकृति को दिखाने के लिए, इसके पीछे भी कोई कहानी है, ये एक ही पेड़ है या अलग अलग ऐसा कुछ है? मतलब कैसा से अभी मनुष्यों का राजा होता है तो उस टाइम में पेड़ों का भी राजा होते हैं, तो वो पेड़ ऐसे होते हैं कोई 2 साल जीता है, कोई 100 साल जीता है, कोई 2 साल जीता है, तो हमारे इसमें जो है साजा का वृक्ष जो होता है
उसको कहा कि वो हजार साल जीता है और उस साजा के वृक्ष को हम लोग बड़ा देव का शुभ स्थान मानते हैं, और अगर वो ट्राइबल होगा तो वो जंगल में, मतलब अब हमारी जो पत्नी है उसको आप लोगों ने शायद 5 या 10 तरह के आप भाजी खाते होंगे, हरी सब्जी जो है खाते होंगे, 5 या 10 तरह खाते होंगे, लेकिन हमारी पत्नी जो जंगल की खास अंदर के रहने वाले अमरकंटक के रहने वाले हैं, अमरकंटक रहने वाली है, क्योंकि वो अमरकंटक बहुत बड़ा जंगल है, उस जंगल के अंदर अमरकूट उसका नाम है, आमों का पेड़ बहुत ज़्यादा है, तो अब वो वहाँ रहती थी, वो पेड़ पे चढ़ जाती थी, और पेड़ों का जो भाजी है वो 32 तरह के जो भाजी होते हैं उसकी जानकारी उसको है, जंगल की जो पेड़ कौन सा पेड़ उसको भाजी खाना है, किसको नहीं खाना, कौन सा जहरीला है, वो उसे दुर्गा भी पहचानती है, क्यों दुर्गा, जैसे अब एक पेड़ है उसकी भाजी जो उसका मुलायम मुलायम जो भाग होता है उसके भी भाजी खाते हैं हम लोग, तो अब जो पेड़ की भाजी जाएगा वो पेड़ जैसे मजबूत हो जाएगा, तो ऐसा कहना है वहाँ पर, तो पेड़ों का भी राजा होता है, उसके भी मंत्री होते हैं, उनका भी डिपार्टमेंट होता है, तो वो सब डिपार्टमेंट बने हैं, पक्षियों का भी राजा होता है, तो अब पक्षी का, अब पक्षी का राजा कौन है आप बोलेंगे, मोर है ना, पक्षी का राजा कौन है, मोर कहेंगे आप लोग, लेकिन हमारा मुर्गा है कि भी आज भी बोल रहा है आज भी उसकी सेवा कर रहा है तो डिफरेंस तो है थोड़ा गांव में और थोड़ा शहर में कौन आपको उठाता है मुर्गा तो भज्जू भाई गए थे लंदन, मैं लंदन की बात बता रहा था आपको, तो उन्हें पूरा जो है लंदन का जो मेट्रो है उसको सांप का दर्जा दे दिया, सांप बना दिया, क्योंकि सांप जंगल में रहते, उसके अंदर रहते, भूमि के अंदर, तो सारे उनको मेट्रो को उन्हें सांप दिखाया और कहा ये लंदन के लोग सब बिल के अंदर रहते हैं, बिल के अंदर इनका जीवन रहता है, तो ये लंदन जंगल बुक, और वो जो वो एफिल वो टावर है जो जहाँ ब्रिज बना हुआ है उसको उसने एक मिनट ये जो ब्रिज बना हुआ है ऐसे दोनों तरफ से ऐसे ब्रिज बना हुआ है, उसमें उसमें मुर्गा का सीन निकाल दिया, मुर्गा बना दिया और यहाँ घड़ी बना दिया ऐसे यूँ, उन्होंने कहा ये मुर्गा कौन आया, अरे यही तो आप लोगों को उठाता है, हमको तो मुर्गा उठाता है, तुमको ये उठाता है, तो उसने उसने ब्रिज बनाया, इसलिए उसका नाम जंगल लंदन जंगल बुक कहा गया। तो हमारे पूर्वज लोग जो बताया कि मतलब जो वृक्ष हैं उनके भी राजा होते हैं, अब आप लोग उसको मालूम है कि पीपल का पेड़ और बरगद का पेड़, बरगद का पेड़ बहुत पुराना पेड़ है और बहुत उसकी तो जड़ें ख़त्म होती नहीं हैं, उसके बाद पीपल का पेड़ है, फिर उसके बाद साजा का पेड़ है, तो पेड़ जो जीवनदायिनी हो, जीवन को सुरक्षित रखे, मारे नहीं, जहरीला ना हो, तो ऐसे को चुन चुन कर कितना अध्ययन किया होगा हमारे पूर्वजों ने, जो पेड़ों को पहचाना होगा। मैं मुझे याद आता है, आप लोग बुरा नहीं माने तो मैं थोड़ा बताऊं आपको, कि मुझे याद आता है कि जो हमारे बॉर्डर में जो सैनिक लोग हैं, हम लोग टीवी, वो कैसे जीवन यापन करते होंगे पेड़ों के सहारे, उनको उनको भी पेड़ों के, हमारे आदिवासी से उनको बुलाया जाता है देने के लिए कि इनको आप बताओ कि कौन से वृक्ष को आपको खाना है, कौन से को नहीं खाना है, कौन जहरीला है, कौन कौन से सांप को खाना है, आपको नहीं मालूम, मैं बहुत दुबला पतला था, कला आई दुर्गा भाई, कला आई, बोला ये बहुत दुबला है, मेरे को देखा, मेरी पत्नी ने, मेरे 9 साल की उम्र में शादी हो गई थी, तो आई, उन्हें दुबला है, तो उन्हें कहा इसको कौन सा क्या खिलाएं, बोले नहीं इसको असड़िया सांप खिलाते हैं तो ऐसा एक सांप है जो आपको पता नहीं चलेगा कि वो आपको चिकन में डाल के दे देंगे, आप खा लेंगे और कुछ दिन बाद आप आपकी बीमारी ख़त्म, तो ऐसा है, उन्होंने कहा। और कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं, बात तो अभी शुरू हुई है, अब है अभी तक तो पृष्ठभूमि बनते बनते अब हम लोग एक ऐसे लेवल पर आए हैं जब हम एक दूसरे से अब बात कर पा रहे हैं, और पर वो बात हम जारी रखेंगे, और इस वक्त के लिए अभी के लिए हमको अभी समय हो गया, हमको ये कार्यक्रम यहीं रोकना पड़ रहा है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, एंड आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद।